So I'll just start with about the exam basically. So as we all know, IIT JEE is conducted two times basically. One is the mains exam, another is the advanced exam. So what happens? First, when you write mains exam, you have four options which has been given by government now. So you can attempt it four times a year. So this year government came up with this this new regime that anyone can take four attempts, and whatever best score which they have got out of these four attempts would be counted for JEE Advanced. So once you have taken this IIT four times, then whatever best you have performed in all these four tests, out of these four tests, one marks will go. So it's not an average, but best out of four. And so this exam, IIT JEE Mains, is being conducted by a national body named as National Testing Agency. And this, once you clear, once you have written this JEE Main exam, then after the exam is conducted, when the result comes, the merit list is being published. That merit list is basically, in terms of percentile score, which is being published. So when I say percentile score, let's say if I say there are 100 students appearing for an exam. So if I say 99 percentile is my score, that means 99 students have scored less than the marks which I have scored, or they are behind me. Similarly, if 1 lakh people are taking exam, then 99 percentile means 10,000 students are ahead me and 90,000 students are behind my score. So this is what 99 percentile means. Percentile as such means in these exams basically. So generally, I'll just give you an idea that there are 12 lakh people who approximately attempt. So we'll come to that as well in the succeeding slides. So if I say 12 lakh people, and when I say 99 percentile, that means 120,000 students are ahead me, and around 11 lakhs, 10 lakh 80,000 students are behind me. So and then we all know that in IITs there are around 10,000 seats. So even 99 percentile doesn't guarantee a seat in IIT JEE. So we'll come to that also. So 99 percentile and marks are not interrelated basically. So few people have a doubt that 99 percentile का मतलब क्या ऐसा हुआ कि हमें 99% मार्क्स लाने होंगे? ऐसा नहीं है. सो 300 मार्क्स का अगर हम जेई मेन्स का पेपर होता है, सो टू गेट अ 99 परसेंटाइल, इफ यू आर गेटिंग मोर देन 170, 160, 170, 175, देन यू विल गेट अ 99 परसेंटाइल स्कोर. सो आउट ऑफ 300 यू हैव टू स्कोर 175 अराउंड मार्क्स टू गेट 99 परसेंटाइल. सो जनरली अराउंड 200 मार्क्स, इफ यू स्कोर मोर देन 200, देन यू डेफिनेटली गेट अ सेलेक्शन फॉर आईटी जेई एडवांस्ड एग्जाम, एंड योर स्कोर इज अबव 99 परसेंटाइल. एंड पीपल हु स्कोर मोर देन 99 परसेंटाइल, द प्रोबेबिलिटी ऑफ गेटिंग इन टू आई आई टीज आर वेरी हाई फॉर देम. नाउ लेट्स कम टू द एग्जाम बेसिकली. सो इफ इफ आई आई टी जेई मेन्स एग्जाम, आई हैव क्लियर्ड आई आई टी जेई मेन्स एग्जाम, दिस मीन्स दैट आई एम एलिजिबल फॉर एडमिशन इन ऑल नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजीज. सो इंडियन गवर्नमेंट बेसिकली दे हैव दीज आई आई टीज अराउंड, इन इंडिया वी हैव आई आई टीज, and then IITs, the second best colleges are NITs, which initially used to be regional engineering colleges. Now it has been given an NITs, National Institute of Technology. And then we have triple IITs, Indian Institute of Information Technology, where again JEE Mains exams score is valid, and some other colleges designated as centrally funded technical institutes, CFTIs basically. So all these, there are many private colleges also who take JEE Mains score and offer admissions for for BE or BTech courses. Now JEE Advanced, this is being conducted once a year, and a student can attempt maximum two times. Means
once when he is currently in class 12th, and once he can take one more one drop year and can again attempt for JEE Advanced the next year. So these are the only two attempts which are allowed in JEE Advanced. So initially, in our days, we remember, people dropping for 2 years, 3 years and preparing for IIT JEE. That used to waste their time basically a lot. So the government then decided that so if a student is able to crack it in 2 times, it's okay. Otherwise, they don't need to further drop. They can choose some other stream and excel in that. Now, JEE Advanced is for admission. So this is the second exam which I'm talking, JEE Advanced. So out of 12 lakh people who appear for JEE mains, around 2.25 lakh students are eligible for JEE Advanced exams. So top 2.25 lakhs in merit list, they are called for JEE Advanced exams. Now, when they write this JEE Advanced exam, they are eligible for admission in IITs, Indian Institute of Science Education and Research, IISER, Rajiv Gandhi Institute of Petroleum Technology, and Indian Institute of Science. So IISC Bangalore, the center, which is very popular for any kind of research work which is happening in India. So these, IISER and Indian Institute of Sciences, these are more popular among students who look their career, who want to take their career as, a research scholars and get into research and do some new research for advancement in science and technologies. So this is all about the exam. Now let us talk about something about competition, what kind of competition we are going to face. We should be aware of it right from the start. So as I said, approximately 12.5 lakh students appear, around 12 lakh students appear for JEE mains exam. And out of those 12 lakh students, 2.25 lakh students are eligible for JEE Advanced exam. That's the next, second round of exams basically. Now, so JEE Advanced is mandatory for admissions in IIT JEE, means all IIT institutes. For admission in that, JEE Advanced is mandatory. But JEE Advanced is not mandatory for admissions into any private colleges, deemed universities, or National Institute of Technologies. They straight away take admissions with the JEE mains score. So if you have done good in JEE mains, you are eligible for admissions in National Institute of Technologies and all good private colleges. When I say all good private colleges, I'll just name a few. There is one Vellore Institute of Technologies. Then we have SRM University. Then we have Manipal University. Then we have few good colleges in Bangalore, which comes under CET Karnataka. And then we have, in National Institute of Technologies, there are few good colleges, which we'll see in later slides. Now, so you can see, out of 12 lakh, 2 lakh, 2.25 lakh students are being chosen for IIT JEE Advanced. So that means 1 out of 5 are selected for IIT JEE Advanced exam. Now, in IITs, there are around 10,000 seats, right? So out of 2 lakh students, 10,000 students get admission into IIT, main IIT campuses. So that is 1 out of 22 students appearing for IIT JEE Advanced are selected for admissions in IITs. So this slide is not to bother you or aapko darane ke liye ye sare slides nahi banaye hue hain. But हाँ, हमें कंपटीशन पता होना चाहिए. अगर हम प्रिपरेशन करना चाहते हैं आईआईटी का, तो हमें पता होना चाहिए कि क्या कंपटीशन है. और आई जस्ट गिव यू वन एग्जांपल आल्सो, वन फिगर, वन मोर फिगर स्टैटिस्टिक्स व्हिच इज मोर पॉजिटिव स्टैटिस्टिक्स. कि आउट ऑफ 12 लाख स्टूडेंट्स, देर आर ओनली अराउंड 3 to 4 lakh स्टूडेंट्स हु सीरियसली प्रिपेयर फॉर आईआईटी. सी, फिलिंग द फॉर्म इज अनदर थिंग, रजिस्टरिंग फॉर एन एग्जाम इज अनदर थिंग, एंड प्रिपरेशन फॉर दैट एग्जाम इज टोटली डिफरेंट. तो अगर 12 लाख बच्चे फॉर्म भर रहे हैं एग्जाम्स के लिए, तो उसमें से 3 से 4 लाख बच्चे ही सीरियसली एग्जाम का प्रिपरेशन करते हैं. अगर हम 2 साल की बात करें, सीरियस प्रिपरेशन एज इन की बस पूरे 2 साल बस इस चीज को दिमाग में रख के कि हमें आईआईटी करना है, थोड़ा बहुत भी पढ़ रहे हैं, उसको ही हम सीरियस प्रिपरेशन अभी बोल रहे हैं. मतलब नॉर्मल प्रिपरेशन जो कर रहे हैं वो 4 लाख के अराउंड बच्चे करते हैं.
उसमें से 2.25 लाख स्टूडेंट्स आर सिलेक्टेड, तो टू वन आउट ऑफ टू इज सिलेक्टेड इन द यू नो एडवांस्ड एग्जाम। सो आपको क्या करना है, बस एक ही बच्चे को तो बीट करना है। वो तो आप यहाँ पे भी आप देखोगे, अगर आप अगर मान लो 15 बच्चे पढ़ रहे हैं आपके साथ, तो आपको उन 15 बच्चों में से 10 के अंदर आना है, तो वो तो बहुत ईजी है ना, मतलब इट्स नॉट वेरी डिफिकल्ट। सो डोंट गो इन टू दिस बिग फिगर्स, जस्ट कीप इन माइंड दैट 3-4 लाख बच्चे सीरियसली एग्जाम देते हैं, उनके उनके उसके कंपैरिजन में 2.25 लाख सेलेक्ट हो जाते हैं एडवांस के लिए। तो सिलेक्शन तो एडवांस का तभी हो जाएगा अगर आप 2 साल सीरियसली प्रिपेयर किए हो। सीरियस प्रिपरेशन के लिए क्या चाहिए वो हम लोग आगे की स्लाइड्स में देखेंगे भी। ना 1 out of 5 स्टूडेंट्स आर सेलेक्टेड इन ITJEE एडवांस, और ये सब जो फिगर्स हम बात कर रहे हैं, आई टेल यू देर आर अराउंड 60,000 to 70,000 गुड इंजीनियरिंग कॉलेजेस सीट्स। बेसिकली अगर हम टॉप 25-30 इंजीनियरिंग कॉलेजेस की बात करें, या 40-50 तक भी चले जाएं, क्योंकि शुरू के तो 25-30 IITs और नीट IIT ही अब 20-25 हो गए हैं, और नीट है उसके मतलब सॉरी NITs हैं बहुत सारे 20-25 के करीब। तो अगर हम 60-70 गुड कॉलेजेस की बात करें, तो उसमें अराउंड 60,000-70,000 सीट्स होती हैं, और उन 60,000-70,000 सीट्स में से मतलब अगर आप ये देखें कि 3-4 लाख में 60-70,000 बच्चों को एक अच्छा कॉलेज मिल जाता है, तो दैट इज नॉट अ वेरी फियर्स कॉम्पिटिशन बेसिकली एज कम्पेयर टू मेडिकल और एनी अदर फील्ड। सो दिस इज स्टिल यू नो अ कॉम्पिटिशन विच यू कैन ईजिली क्रैक। Now list, these are list of 23 IITs, you know, these are 23 IITs which was there, you know, 2 years back. So there may be 1 or 2 more IITs which would have been added. I have not updated the list. But I'll tell you, out of these 23 IITs, I'll tell you the initial 6-7 IITs. These are, you know, the actual, you know, gems, basically where you want to actually study. So, you know, these are the rankings which keep on changing. Last year it was IIT Madras and IIT Chennai basically, which was best college according to the you know, Government of India ranking. So IIT Kharagpur, IIT Bombay, IIT Bombay is known as IIT Powai now, IIT Chennai, IIT Kanpur, IIT Delhi, IIT Guwahati and IIT Roorkee. So these are the top 7 IITs which are, you know, which everyone dreams to get into. Then we have this IIT BHU in Varanasi. This is also an old IIT, the oldest one basically. It was established in 1919. And so this is also a good, you know, one of the good IITs basically where people want to get admissions into. Then these are the list of NITs which I was talking about. Again, you know, the top 8 to 10 NITs. These are almost comparable to any other IITs. So leaving those top 7 IITs, after that, you know, the 8th IIT or 9th IIT, if I say IIT Patna or IIT, you know, there were many, you know, if you go to these, there was IIT Patna, IIT Roper, IIT Hyderabad, IIT Jodhpur. So it is better to get admissions into these NITs. These are better than that. Obviously, the brand name IIT is something which is sought after. So everyone wants to get into that, you know, brand name league. वो जो IIT का ठप्पा है वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है आगे, you know, when you are there in an you know organization, तो वहाँ पे काफी matter करता है कि आप IITs से पढ़े हो या NITs से पढ़े हो, इससे बहुत difference आता है अगर आप if you want to go up the ladder. So National Institute of Technology is Warangal. This is one of the best NITs. And then we have NIT Trichy, NIT Suratkal, NIT Delhi. Then we have NIT Allahabad and Calicut. So these are all, you know, good NITs which people want to get admissions into. Now I'll just talk about the JEE Mains paper pattern. So JEE Mains paper pattern is basically, it's an online exam. Where you know it's a computer-based exam where you go to a center and then you get a desktop
and there you have to attend the exam. So they give you a rough paper and pen basically to scribble all the rough words. But generally it is a you know, a computer based exam where you see the exam which is being conducted, and from there you accordingly write the answers. Basically you click the, there is a multiple choice question format where you select the questions there. Now so exam mode is online. Subjects being tested is physics, chemistry and mathematics. It's a 3-hour duration exam, and 1 hour per section has been given. So again, you know, it's not fixed that you can attempt physics paper only for an hour. So if you extend that hour, you are eating up the time of some other subject. So it's not that after 1 hour your physics paper will go and then chemistry paper will start. You get a total 3 hours. It's you who have to, you know, do the proper time management. Now, number of questions here is 75. 20 questions are multiple choice questions and 5 are numeric answer type questions. So numeric answer type questions means, here 5 questions, you have to solve and write the exact answer. Let's say मैंने एक question को solve किया और मुझे 5 meter per second उसका answer आया. तो उस जगह पे हम लोगों के पास एक option रहता है जहाँ पे 5 को हम लोग को type करना होता है. तो 5 जाके आपको वहाँ type कर दोगे तो that is your correct answer. तो उसमें वो ये भी देते हैं, अगर 5.5 आया तो भी, अगर आपने 5 किया है तो भी आपको करेक्ट माना जाता है, क्योंकि वो इंटीजर टाइप आंसर्स है, मतलब जो भी नियरेस्ट इंटीजर होता है वो आंसर आपको लिखना पड़ता है. तो 5.2 है, तुमने 5 लिखा है तो दैट इज द करेक्ट आंसर. नाउ ऑब्जेक्टिव टाइप. या एक्सक्यूज मी सर, आई हैव अ डाउट. वी विल गिव यू दैट क्वेश्चन एंड आंसर सेशन वेयर यू कैन आस्क ऑल योर डाउट्स. So just write down your doubts and note down your doubts. Once I have finished the presentation, I will give you that session where you can ask your queries. Okay? Okay, beta? So number of questions we have discussed. Now objective type questions, you know, MCQ type questions are there, 4 options with only 1 correct option, and there is a negative mark also. So out of these 4 options, if you have marked the correct option, you will get +4 marks, and if you mark a wrong answer, you will get -1 mark. So there is a negative marking here as well, but there is no negative marking in numeric type answers. वो जो 5 क्वेश्चन है जिसमें आपको बस आंसर लिखना होता है, उसमें कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं होती. बट जो एमसीक्यू बेस्ड टाइप क्वेश्चंस है, दिस इज यू नो, नेगेटिव मार्किंग इज टू डिस्करेज जो वो आंख बंद करके और टॉस करके जो एबीसीडी में मार्क कर देते हैं, उनको डिस्करेज करने के लिए बेसिकली. सो एंड देन द टोटल मार्क्स, बिकॉज 75 क्वेश्चंस आर देयर, 75 × 4, 300 मार्क्स का टोटल पेपर होता है. और जैसा कि मैंने बताया, इफ यू हैव स्कोर 220 225, then your probability of getting selected becomes very high. Matlab you are, aap maan lo ki aap select ho hi jao, agar 220 225 number aap la rahe ho IIT JEE mains mein, to aapke andar itni kabiliyat hai ki aap IIT advanced bhi crack kar sakte ho, and you definitely will get admissions into one of the good IITs. Then we have JEE advanced paper pattern. ये जो बस IITs में एडमिशन के लिए अलग से पेपर देना होता है, ये जो JEE एडवांस का पेपर है, ये दिस इज आल्सो ऑनलाइन कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम, बट देयर आर 2 पेपर्स व्हिच आर बीइंग आस्क्ड, पेपर 1 एंड पेपर 2. यहाँ पे भी फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथमेटिक्स पूछा जाता है, दोनों पेपर में तीनों सब्जेक्ट्स पूछे जाते हैं, और ईच पेपर इज ऑफ 3 आवर ड्यूरेशन, राइट. तो एक फर्स्ट हाफ में होता है, एक सेकेंड हाफ में होता है. लेट्स से आज मैं एग्जाम देने गया हूँ, तो फर्स्ट हाफ में 3 घंटे का एक पेपर होगा, फिर लंच टाइम होता है 1-2 घंटे का, और फिर से 3 घंटे का एक पेपर होता है. नंबर ऑफ क्वेश्चंस अगेन हियर इज 75. सो दिस कीप्स ऑन चेंजिंग, यू नो, लास्ट ईयर इट वाज 30 × 3, देन इट वाज 16 × 3, तो हर साल चेंज होता है. तो मैं एक रफ आइडिया आपको बता रहा हूँ, यहाँ पे 75 क्वेश्चंस हैं, 20 + 5, यहाँ पे भी एमसीक्यू टाइप क्वेश्चंस होते हैं, न्यूमेरिक वैल्यू टाइप क्वेश्चन होते हैं, और मैच द फॉलोइंग लिस्ट मैथ सेट्स होते हैं, मतलब बेसिकली तो राइट्स, जैसे मैच द फॉलोइंग हुआ करता है, उसके कई सारे ऑप्शंस होते हैं कि ये A 1 से हम लोग मार्क कर रहे हैं या B को 2 से हम लोग ज्वाइन कर रहे हैं, तो इस तरह के
अलग अलग सेट्स दिए होते हैं, आपको चूज करना होता है कौन सा सेट करेक्ट है। तो जैसा कि मैंने बोला, जेई एडवांस पेपर वन का जो पैटर्न है, सिंगल करेक्ट आंसर वाला एक होता है जिसमें 3 मार्क्स इज अवॉर्डेड फॉर करेक्ट आंसर एंड नेगेटिव 1 फॉर रॉन्ग आंसर, और जिसके 1 और मोर करेक्ट आंसर होते हैं उसमें आपके जो मार्किंग स्कीम है वो इस तरीके से होता है कि अगर आपने मान लो उसमें से ए बी सी डी चारों ऑप्शन सही है, तो अगर आपने चारों ऑप्शन सही मार्क किए तो आपको +4 मार्क्स आएगा, और अगर आपने 3 ऑप्शन सही किए और चौथा मार्क ही नहीं किया है तब आपको +3 मिलेगा, अगर 2 ऑप्शन आपने मार्क किए और दोनों करेक्ट है तो +2 मिलेगा। इनमें से अगर एक भी ऑप्शन आपने गलत मार्क कर दिया है, लेट से आपने 2 सही किए हैं और 1 गलत कर दिया है, तो इस ऑप्शन में, इस केस में आपको क्या है कि 0 मार्क्स मिलेगा, नेगेटिव मार्क्स मिलेगा, -1 मार्क्स मिलेगा। बट अगर आपने 2 ही किए हैं और वो दोनों सही हैं तो आपको +2 मार्क्स मिल जाता है, या मतलब अलग अलग उसके क्राइटेरिया है, 3 करेक्ट है तो कितने पे आपको पूरे मार्क्स मिलेंगे, कितने पे आपको 3 मार्क्स मिलेंगे, कितने पे 2 मार्क्स मिलेंगे, वो क्वेश्चन के साथ लिखा हुआ रहता है। उसके बाद न्यूमेरिक वैल्यू आंसर बेस्ड क्वेश्चन है, जहाँ पे आप वैल्यू निकाल के आंसर लिखते हो, करेक्ट आंसर पे 3 मार्क्स है और रॉन्ग आंसर पे यू गेट 0 मार्क्स। नाउ वी हैव जेईई एडवांस पेपर 2 पैटर्न। यहाँ पे आपके सिंगल करेक्ट ऑप्शन वाले क्वेश्चन नहीं होते हैं, 1 और मोर करेक्ट ऑप्शन होते हैं। यहाँ पे यू नो यू गेट अगेन, जैसे मैं बोल रहा था कि सारे सही हैं ऑप्शन आपके तो आपको पूरे मार्क्स मिलेंगे, अगर पार्टली करेक्ट है तो आपको पार्ट मार्क्स मिलते हैं, और अगर एक भी गलत ऑप्शन आपने मार्क कर दिया तो -1 मिल जाएगा। फिर आपके न्यूमेरिक वैल्यू बेस्ड क्वेश्चन हैं, यहाँ पे 3 मार्क्स आपके करेक्ट आंसर पे और 0 नेगेटिव मार्किंग नहीं है यहाँ पे। उसके बाद लिस्ट द मैच द फॉलोइंग वाला जो क्वेश्चन, उसमें +3 और -1 के ऑप्शन होते हैं। Now let's come to you know the strategies to beat the competition। मतलब आपको ये तो आपने जान लिया कि एग्जाम क्या होता है, कितने एग्जाम्स होते हैं, कितने तरीके के एग्जाम्स होते हैं। उसके बाद हम लोगों ने अभी देखा कि you know किस तरह का पेपर पैटर्न पूछा जाता है। Now the third part of my you know presentation would deal with strategies to beat the competition। हम लोग कैसे अपने आपको strategize करें कि हम लोग इस competition को beat कर पाए। So, सबसे पहले as we all know, you know, to beat any, the best strategy is to do a proper plan. To beat any kind of competition or to, you know, succeed in life, you have to do proper planning. कभी भी success तभी मिलेगा जब आपका planning अच्छा है. So, planning plays an important role. A good planning strategy will keep you focused and result in better gains. मतलब उतना ही effort डाल के और उतने ही number of hours डाल के आप नोटिस करोगे कि अगर प्लानिंग अच्छी होती है आपकी तो आपका जो रिजल्ट है वो ज्यादा बेटर होता है। तो व्हाट यू नीड टू डू इज एवरी डे यू जब सुबह उठते हो तो एक टू डू लिस्ट बनाओ, है ना, टू डू लिस्ट बनाओ, अपना एक गोल सेट करो। मान लो मैं तुम्हारे 10th क्लास के एग्जाम्पल से मैं बात करता हूँ जिससे आप लिंक भी कर पाओगे अपने आप। मैं आज सुबह उठता हूँ और मैं डिसाइड करता हूँ कि आज मुझे पॉलिनोमियल्स वाला चैप्टर पूरा कर लेना। तो पॉलिनोमियल्स का चैप्टर क्या क्या चीज से करना है, तो हमने डिसाइड किया कि पॉलिनोमियल्स का चैप्टर हम लोग एनसीईआरटी से सारा कर लेंगे, है ना, और उसके बाद फिर आरडी शर्मा के सारे अच्छे क्वेश्चंस कर लेंगे, और स्कूल से मुझे जो असाइनमेंट शीट्स मिला है या फिर कक्षा से जो असाइनमेंट शीट्स मिला है वो भी कर लेंगे और उसके सारे अच्छे क्वेश्चंस कर लेंगे, और ये मेरा आज का टारगेट है। और एवरी टाइम व्हेन यू, और रियलिस्टिक टाइम फ्रेम होना चाहिए, ऐसा नहीं कि मैंने सोच लिया कि आज मैं आधी किताब खत्म कर दूंगा, दैट्स नॉट पॉसिबल, दैट्स नॉट रियलिस्टिक, है ना। मैंने सोच लिया बट करने को जब बैठे तो एक चैप्टर कर पाए और फिर हमारा कुछ वो मीट ही नहीं किया जो हम लोगों ने अपने लिए टू डू लिस्ट बनाया था, तो दैट इज ऑल्सो अ रॉन्ग स्ट्रैटेजी। तो हर दिन का आपका एक स्ट्रैटेजी होना चाहिए और वो रियलिस्टिक स्ट्रैटेजी, आपके रियलिस्टिक टू डू लिस्ट होना चाहिए। और दिन के अंत में when you are going to sleep, you just need to see कि how much of those to-do list you have already been able to achieve, आप कितना कुछ कर पाए उसमें। और अगर आप सारा कर पा रहे हो, मतलब आप अपने आप को थोड़ा और push कर सकते हो, तो next time when you make a to-do list, so make more ambitious goal for yourself, अपने लिए और एक ambitious goal बनाओ कि अब मैं एक chapter तो मैं एक दिन में कर पा रहा हूँ, कल के दिन मैं 2 chapter कर लूँ। तो ये होता है बेसिकली अपना टू डू लिस्ट बनाना हर दिन का। तो अभी जैसे 11th में आप आओगे, तो 11th में अगर आप पढ़ाई कर रहे हो, आपको मैंने होमवर्क दिया कि
कि एचसी वर्मा के 20 क्वेश्चंस करने हैं तुमको या फिर पैकेज के तुमको 25 क्वेश्चंस करने हैं, तो वो एचसी वर्मा के 20 क्वेश्चन या पैकेज के 25 क्वेश्चन तुम्हारा टू डू लिस्ट होना चाहिए, और जब तक उसको ना करो तब तक तुम्हारा दिन खत्म नहीं होना चाहिए। इस तरह से अपने आप को पुश करो कि अगर तुमने 2 घंटे तुम पढ़ने बैठे हो मैथमेटिक्स, तो तुम्हारा एम ये होना चाहिए कि 2 घंटे में ये तुम्हारा पूरा कवर हो जाए। अगर नहीं हुआ तो मतलब तुमको थोड़ा और स्ट्रेच करने की जरूरत है, तो स्ट्रेच करो, 2.5 घंटे पढ़ो, 3 घंटे पढ़ो। अपने आप को जब तक पुश नहीं करोगे तब तक कोई भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स क्लियर करना पॉसिबल नहीं है। हमेशा अपने आप को थोड़ा और ज्यादा के लिए पुश करते रहो, ठीक है। नाउ लेट्स गो टू द नेक्स्ट वन। सो अनदर स्ट्रेटजी, अनदर इंपॉर्टेंट फैक्टर इज टाइम मैनेजमेंट। यू हैव टू मैनेज योर टाइम प्रॉपरली, है ना। मेरे पास कई बच्चे आते हैं, है ना, अब तो 12 साल हो गए पढ़ाते हुए, तो हर बच्चे का अपना अपना एक क्वेरी होता है। कई बच्चे, जनरली मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स कम कि सर टाइम कैसे मैनेज करें, टाइम ही नहीं मिलता है। स्कूल जाते हैं, स्कूल से वापस आते हैं, ट्यूशन जाते हैं, ट्यूशन से वापस आते हैं, उसके बाद तो टाइम ही नहीं है। तो मैं उनके लिए क्या करता हूँ, मैं एक स्केड्यूल उनके लिए बनाता हूँ, और मैंने एक अप्रॉक्सीमेट स्केड्यूल आपके लिए भी बना के रखा है, वो हम अभी बात करेंगे आगे के स्लाइड, वो मैं आपको दिखाऊंगा कि कैसे आपके पास टाइम निकल आएगा। तो अगर आप अपना डेली का रूटीन बना के पढ़ाई करते हैं तो आपको समय दिखेगा। अगर आप ऐसे सोचेंगे कि 2 बजे आए और फिर 4 बजे से 5 बजे से ट्यूशन है, तो 2-3 घंटे टाइम पास किया, टीवी देखा, थोड़ा सा गप्पे लड़ाए दोस्तों से, और सोशल नेटवर्किंग साइट पे थोड़ा व्हाट्सएप पे हाय हेलो किया, और इंस्टाग्राम में अपना फोटो लगा के देखा कि हम कैसे दिख रहे हैं, तो उससे तो फिर ITJEE नहीं होगा, उससे कुछ भी नहीं होगा। ITJEE तो दूर की बात है, उससे कुछ भी नहीं होगा। सो यू नीड टू अंडरस्टैंड, यू नो, एक टाइम मैनेजमेंट होना जरूरी है, ठीक है। सो यू नो, कैलकुलेट हाउ मच टाइम यू कैन, यू नो, डिवोट फॉर ITJEE प्रिपरेशन एवरी डे, मतलब वो टाइम मैनेजमेंट आपका होना चाहिए, और इक्वल एलोकेशन ऑफ टाइम फॉर ईच सब्जेक्ट। ये नहीं कि आज मुझे तो फिजिक्स अच्छा लगता है, हम सुबह से शाम तक फिजिक्स ही पढ़ते रहेंगे, भाई बस फिजिक्स करके तो IIT नहीं होगा ना। हर सब्जेक्ट का अपना इंपॉर्टेंस है ना। केमिस्ट्री मैथ्स ज्यादा स्कोरिंग है फिजिक्स से, एंड आई विल टेल यू, केमिस्ट्री इज द मोस्ट स्कोरिंग यू नो पेपर। अगर आप अच्छे से करते हो ना, तो आपका रैंक जो डिसाइड करता है वो केमिस्ट्री डिसाइड करता है, फिजिक्स आपका रैंक डिसाइड नहीं करेगा। आप अंदर जा रहे हो नहीं जा रहे हो वो डिसाइड करता है, बट केमिस्ट्री आपका रैंक डिसाइड करता है। तो अगर आपने कोई अपने लिए ब्रांच जो सोच रखा है कि मुझे कंप्यूटर साइंस पढ़ना है, तो आपको मैं अभी से एक गुरु मंत्र दे रहा हूँ कि केमिस्ट्री शुड बी द मोस्ट इम्पॉर्टेंट सब्जेक्ट फॉर यू। इतना अच्छा कर लो कि उसमें 70-80% तुम सही करके आओ। जब वो हो जाएगा ना, तो तुम्हारा रैंक अपने आप चला जाएगा ऊपर। और फिजिक्स और मैथ्स भी तुमको करना है, बट फिजिक्स मैथ्स में ज्यादा प्रैक्टिस की जरूरत है, और तुम बोल नहीं सकते कि मुझे इस पे पूरा कमांड आ गया, है ना। तो केमिस्ट्री इज स्कोरिंग, उसको ज्यादा अच्छे से पढ़ो, और टाइम सबको बराबर दो, क्योंकि सबका एक मिनिमम कट ऑफ होगा। जब तक आप उतना स्कोर नहीं करोगे, तब तक आपको कोई भी एग्जाम में आप क्लियर नहीं करोगे। तो एक मिनिमम कट ऑफ होता है, लेट से हम लोग के 100-100 मार्क्स का पेपर है, तो जनरली 15-16 मार्क्स इज मिनिमम कट ऑफ। अगर 15 से भी लेस आया है किसी पेपर में, मान लो मुझे केमिस्ट्री में आ गए 100 और मैथ्स में मेरे आ गए 10 नंबर, तो मेरा सिलेक्शन नहीं होगा ITJEE मेंस, मतलब एडवांस में बेसिकली, तो IIT में मुझे सीट नहीं मिलेगी। इवन दो मैंने केमिस्ट्री और लेट से फिजिक्स में 100 में 90-90 स्कोर किया है, 180 हो गया, और 10 मार्क्स स्कोर किया है मैंने मैथ्स में, तो मेरा सिलेक्शन IIT में नहीं होगा, क्योंकि मिनिमम कट ऑफ होता है जिसके ऊपर आना चाहिए। और टोटल का भी एक कट ऑफ होता है, मतलब टोटल का कट ऑफ अगर 120 मार्क्स है, तो जो सब्जेक्ट कट ऑफ है वो अराउंड 15-20 रहता है। तो इस चीज का ध्यान रखना है। तो आप जब अपना टाइम टेबल बनाते हो, तो हर सब्जेक्ट को इम्पोर्टेंस, इक्वल इम्पोर्टेंस देना है पूरे 2 साल के प्रिपरेशन। अब ये देखो, दिस इज समथिंग विच आई डू फॉर एवरी स्टूडेंट। जो मेरे पुराने बच्चे हैं, जो अभी ज्वाइन किए हुए हैं, सारे 10th से जो 11th में आए हैं मेरे बच्चे, उनको पता है कि मैं इस लेवल तक माइक्रो मैनेजमेंट करता हूँ। जो नए बच्चे हैं उनके लिए मैं बता रहा हूँ। सो दिस इज वॉट इज शुड बी रिक्वायर्ड। अब इसका टाइम टेबल का मतलब क्या है, मैं तुम्हें समझाता हूँ। देखो, ट्यूजडे टू फ्राइडे वी जनरली डू आर यू नो CBSE क्लासेस, मंडे इज एन ऑफ फॉर अस। तो ट्यूसडे टू फ्राइडे का क्या होना चाहिए, जनरली मैं तो सजेस्ट करता हूँ सभी बच्चों को सुबह उठना चाहिए।
कोई भी सक्सेसफुल पर्सन का करियर जाके देखो, दे आर ऑल अर्ली राइजर्स. नहीं, मैं यूएस की बात नहीं कर रहा हूँ, यूएस में तो हम लोग पैदा हुए नहीं है ना, हम लोग तो इंडिया में पैदा हुए. तो इंडिया में मैं इंडियन एग्जाम्पल्स ही दूंगा तुम्हें, है ना. कुछ बच्चे बोलेंगे कि भाई मार्क जुकरबर्ग रात में जगता है और स्टीव जॉब्स रात में जगता था, इंडिया में नहीं पैदा हुआ था बेटा, है ना. इंडिया में जो पैदा हुए ना और जो सक्सेसफुल हैं, वो सब सुबह उठ के पढ़ने वाले ही सक्सेसफुल हैं ज्यादातर लोग, 92-95%. तो हमारा ये मानना है कि सुबह उठने से बेसिकली ब्राह्म मुहूर्त होता है, उस समय जो भी आप पढ़ते हो, राइट, दैट स्ट्रेट अवे गोज इन योर ब्रेन, बेसिकली वो याद बहुत तेजी से होती है. और इसी वजह से मैंने सुबह के टाइम को, मैंने दो स्केड्यूल बनाया है बेसिकली. एक ये जो पर्पल कलर में दिख रहा है वो उन बच्चों के लिए है जो कि मेरी बात से सहमति रखते हैं और सुबह उठ सकते हैं. कुछ बच्चे हैं जिन्होंने पहले ही हथियार डाल रखा है कि हम तो सुबह उठ ही नहीं सकते हैं, है ना, कान ही पकड़ लिया है, नहीं उठ सकते हैं. तो उन बच्चों के लिए ये शाम का टाइम है बेसिकली, कि भाई रात में 11 से 1 वाले पढ़ने वाले बच्चे. तो मैं जो सुबह वाले बच्चों का पहले स्केड्यूल समझा दूं, सुबह का टाइम याद करने का अच्छा टाइम, और केमिस्ट्री में बहुत कुछ याद करने के लिए होता है, दिमाग में बिठाने के लिए होता है, तो केमिस्ट्री सुबह सुबह उठ के पढ़ना चाहिए. ये मेरा व्यू है, हो सकता है आपका व्यू कुछ और हो या बाकी टीचर्स का व्यू कुछ और हो, जो आपको अच्छा लगता है आप कर सकते हो. सब्जेक्ट चॉइस आपके ऊपर है कि किस टाइम पे क्या पढ़ना चाहते हो. उसके बाद जनरली 8 to 2, अभी ऑनलाइन वगैरह भी एग्जाम क्लासेस होती हैं तो ये स्केड्यूल फॉलो करेंगे 8 to 2. अगर क्लासेस नहीं हो रही हैं तो फिर इसका हम लोग एक अलग से स्केड्यूल भी बना के भेजेंगे, मैं भेजूंगा, जिसमें कि क्लासेस नहीं हो रही हैं तब क्या करना है समर वेकेशन के समय. जब 2 बजे आपका स्कूल खत्म हो जाता है, 2 to 3 आप लोग जनरली लंच वंच करें और थोड़ा रिलैक्स करें. 3 to 5 आपको फिजिक्स पढ़ लेना चाहिए. 5 to 8 जनरली हमारी क्लासेस होती हैं. तो 6 to 8 होगी वेंसडे थर्सडे और फ्राइडे को, और ट्यूजडे को 5 to 8 है. तो इसीलिए मैंने 5 to 8 पूरा ही ब्लॉक कर दिया है कि इनफैक्ट अगर आपके पास फिजिक्स पढ़ने में मन लग गया तो आप 6 बजे तक पढ़ लो, पढ़ने में नहीं मन लग रहा है तो आप 1 घंटे थोड़ा घूम घूम लो. फिर 8:30 to 10:30 आपको बेसिकली मैथ्स पढ़ना चाहिए. 8 o'clock जैसे ही क्लास खत्म हो तुरंत डिनर ले लो और 8:30 बजे पढ़ने बैठ जाओ. और जो बच्चे सुबह उठना है 5:30 बजे, उनको 10:30 बजे सो जाना चाहिए. जो बच्चे सुबह नहीं उठ सकते हैं उनके लिए ये 11 to 1 का टाइम है. मतलब या तो सुबह पढ़ोगे 5:30 से 7:30, या फिर शाम को पढ़ोगे, रात में पढ़ोगे 11 to 1 केमिस्ट्री सेम सब्जेक्ट, है ना. सब्जेक्ट का चॉइस आपके ऊपर है, आप कैसे भी कर सकते. सैटरडे को हमारी क्लासेस जो होती हैं 3 PM to 8 PM होती हैं. तो उसके हिसाब से स्केड्यूल हमने बनाया है कि भाई सैटरडे को टाइम ज्यादा मिल रहा है, स्कूल होता नहीं है, तो 5:30 से 8:30 3 घंटे केमिस्ट्री पढ़ लिया. उसके बाद फिर 1.5 घंटे फ्रेश होके ब्रेकफास्ट वगैरह करके 10 to 1 आप फिजिक्स पढ़ सकते हो. फिर लंच लेके फिर 1 घंटे रेस्ट भी कर लो. 3 to 8 हमारी क्लासेस हैं और 9 to 10:30 मैथ्स पढ़ लो. और संडे को फिर उसी तरह सुबह क्लासेस होती है 9 to 2, तो ये कोचिंग एट कक्षा मैंने लिख दिया है. और फिर 3 to 6 आप फिजिक्स पढ़ सकते हो, 7 to 10 आप मैथ्स पढ़ सकते हो और सुबह केमिस्ट्री पढ़ सकते हो. मंडे को आपका थोड़ा सा रेस्ट डे हम रखते हैं कि हर दिन सुबह उठ रहे हैं तो 1 दिन आप देर से उठें, है ना. मंडे क्योंकि हमारे यहाँ भी छुट्टी होती है तो आप भी रेस्ट डे मनाओ उस दिन, सुबह नहीं उठो उस दिन. क्लास तो होगी स्कूल में तो आपकी क्लासेस होंगी 8 to 2. 3 to 5 आप फिजिक्स पढ़ लो, 5 to 8 मैथ्स पढ़ लो, 9 to 10:30 फिर केमिस्ट्री पढ़ जाओ. और जो बच्चे देर तक पढ़ते हैं वो भी इस दिन जल्दी सो सकते हैं, या फिर अपना कुछ भी, है ना, आपको वीडियो गेम खेलना है या जो भी कुछ ऐसा शौक है आपको, तो वीक में 1 दिन आप इस टाइम पे कर सकते हैं. तो ये आपका टाइम टेबल होना चाहिए अगर आपको कुछ करना है. तो डेली का अगर आप देखते हो कि जो बच्चे बोलते हैं कि मेरे पास टाइम नहीं है पढ़ाई करने का, उनके लिए मैं बता रहा हूँ कि डेली कम से कम आप 2, 2-4 और 2-6 घंटे 6 आवर्स तो मिनिमम पढ़ना है. अगर आप 6 आवर्स से कम पढ़ रहे हो डेली, है ना, सेल्फ स्टडी की हम बात कर रहे हैं, कोचिंग में पढ़ लिया और स्कूल में जाके पढ़ लिए, दैट इज नॉट योर प्रिपरेशन टाइम. अगर आप 6 घंटे से कम पढ़ रहे हो तो आई वुड नॉट सजेस्ट टू गेट इनटू आईआईटी. आईआईटी के प्रिपरेशन के लिए कम से कम 5-6 घंटे रोज जब तक खुद नहीं पढ़ोगे. 6 घंटे का बनाया तो आप 6 घंटे थोड़ा ना पढ़ोगे, आधे घंटे तो आपको किताब खोलने में लग जाते हैं आज की जनरेशन. तो दैट टाइम आई एम काउंटिंग इन दिस स्टडी टाइम, है ना. 2 घंटे आपको टेबल चेयर पे बैठना है. बेड पे कोई पढ़ाई नहीं होती है, सोफा पे कोई पढ़ाई नहीं होती है ना, बीन बैग पे पढ़ाई नहीं होती है, काउच पे पढ़ाई नहीं होती. पढ़ाई टेबल और कुर्सी पे होती है. अगर आप चेयर टेबल पे बैठ के पढ़ सकते हो तभी पढ़ो.
एक स्ट्रिक्ट डिसिप्लिन के साथ पढ़ाई कर। नाउ अब जो हम लोग बात कर रहे थे यू नो टाइम मैनेजमेंट एक अच्छा होना चाहिए, फिर आपको करना क्या है, रिवाइज व्हाइल यू डिवाइज, मतलब जब आप नया कुछ पढ़ रहे हो तो पुरानी चीजों को भी रिवाइज करते जाना, ये नहीं कि नया पढ़ते चले गए और पुरानी चीज को भूलते चले गए और एक साल बाद हमने पूछा 12th क्लास में कि बेटा 11th क्लास का कितना याद है, तो कहाँ याद है सर, सब तो भूल गए, तो कोई फायदा नहीं हुआ फिर उसका 12th में, तो फिर 12th का भी सिलेबस होगा ना। तो आपको करना क्या है कि पीछे की चीजों को साथ साथ में रिवाइज करते जाना है, वो कोई टीचर नहीं बताएगा और ना ही हम लोग उसको बार बार रिवाइज कराएंगे क्लास में, हमें तो नई चीजें पढ़ानी है आपको, तो क्लास में तो आपको हम नई चीज पढ़ाते ही जाएंगे, पुरानी चीजों को आपको उठा उठा कर उसमें से क्वेश्चंस लास्ट 10 ईयर्स के क्वेश्चन पेपर्स में से निकाल निकाल के वो आप करते रहो, उन क्वेश्चंस को दो दो तीन तीन भी क्वेश्चंस रोज करते रहोगे ना, पुराने क्वेश्चंस भी, तो तुम्हारा क्या है उस चैप्टर से बिल्कुल नाता टूटेगा नहीं, वो नाता जुड़ा हुआ रहेगा। So you will always remember the basic concepts and formulas of those chapters also. So this is what revise while you devise की बात करते हैं। तो अगर कोई बच्चा 9 घंटे पढ़ रहा है तो उसको 6 घंटे नई चीज पढ़नी चाहिए और 3 घंटे पीछे का रिविजन करना चाहिए, इस तरह का स्ट्रेटेजी होना चाहिए। तो अगर तुम 2 घंटे पढ़ रहे हो तो आधे घंटे पहले तो मतलब आधे घंटे तुम्हारे रिविजन के लिए होना चाहिए और 1.5 घंटे नई चीज पढ़ाने के लिए होना चाहिए। Now this is very important to study from right books, है ना, जब तक आप सही किताब से नहीं पढ़ेंगे ना तब तक हो सकता है कि आप बहुत सारी चीज कर रहे हैं, बहुत टाइम भी दे रहे हैं, बट आपको उससे फायदा बेनिफिट नहीं मिल रहा है ना। तो मार्केट पे जाओ, इंटरनेट पे जाओ, गुरु ज्ञान देने वाले 1000 बैठे हुए हैं जो तुमको 1000 किताब के नाम बता दें, बट वो 1000 किताब बनाने का ना तो तुम्हारे पास समय है ना, और ना बनाना चाहिए बेसिकली, राइट। वो उस जमाने में हुआ करता था जब 5 साल तक बच्चे प्रिपरेशन करते थे, 2 साल पहले और 3 साल ड्रॉप करके, अब तो वो जमाना नहीं रहा ना। यू कैन नॉट वेट फॉर 3 ईयर्स टू गेट इनटू एन इंजीनियरिंग कॉलेज, और गवर्नमेंट अलाउ भी नहीं करती है ना, 2 ही अटेम्प्ट है। तो बेसिकली क्या करना है कि आपको सही किताब चुनना बहुत जरूरी है जिस किताब से आप पढ़ रहे हो। सो डोंट गो बाय पॉपुलर परसेप्शन एंड बाय ऑल द बुक्स, यू विल बी लेफ्ट विथ टू मेनी बुक्स एंड नो क्लू ऑफ व्हाट टू डू फ्रॉम दैट, क्या करना है किससे, तो किसका सहारा लेंगे, है ना। सब हमेशा अच्छे स्टडी मटेरियल को चूज करना, और किसकी राय लेंगे, या तो आपके पेरेंट्स खुद यू नो टेक्निकल बैकग्राउंड से हैं, वो भी आपको गाइड कर सकते हैं, या फिर हम लोग मेंटर्स हैं, गुरु हैं आपके, हमसे पूछिए कि कौन सी किताब लेनी है, कौन सी किताब से क्या चैप्टर पढ़ना है, ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट है। ये नहीं कि एक किताब में सारे चैप्टर्स अच्छे होते हैं, ऐसा भी नहीं है, है ना। जनरली हम लोग जैसे बात करते हैं, अभी हम लोग आएंगे भी उस पर कि किस किताब से क्या पढ़ना है, है ना, उस पर भी हम लोग बात करेंगे थोड़ी देर। तो मैं फिजिक्स की मैं सी आई इंट्रोड्यूस यू टू द टीम एज वेल, मैं अपने बारे में बता दूं, मैं फिजिक्स पढ़ाऊंगा, है ना, आई एम द फाउंडर हियर एट कक्षा, एंड बेसिकली माय रैंक इन 1999 आईआईटी जेईई वाज 2397 2397। तो हमारा उस समय मतलब 2397 वाज माय रैंक आउट ऑफ 3000, सो 3000 स्टूडेंट्स वेयर सेलेक्टेड फॉर आईआईटी जेईस, एंड माय रैंक वाज 2397, सो आई वाज ऑफर्ड सिविल ब्रांच इन आईआईटी खड़गपुर, आई ज्वाइंड इन आईआईटी खड़गपुर, आई स्टडीड देयर फॉर 3 मंथ्स, एंड ड्यूरिंग आवर टाइम वी हैड वन एग्जाम ऑफ बीआईटी मेसरा, सो बिट्स, जो बिट्स पिलानी आप जानते हो उसका एक ब्रांच है बीआईटी बिट्स मेसरा बेसिकली, जो कि रांची में है बिहार में, और वहाँ पे मुझे इलेक्ट्रॉनिक्स और कम्युनिकेशन का एक इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स का एक ब्रांच ऑफर किया गया, और वहाँ फिर मैंने अपनी आगे की पढ़ाई की। बेसिकली मैंने आईआईटी खड़गपुर बीच में ही छोड़ दिया 3 महीने बाद, और आई ज्वाइंड बिट्स मेस्टर बिकॉज यू नो उस समय सिविल ब्रांच का कोई उतना ज़्यादा स्कोप नहीं था, जॉब्स भी नहीं थे सिविल। अब तो यू नो रियल स्टेट वॉज एट बूम When I passed out, तो उस समय तो बहुत डिमांड हो गया था, बट जब हम लोग एडमिशन लिए थे उस समय डिमांड नहीं था। एनीवे, सो आई वर्क फॉर अराउंड 6-7 ईयर्स एज अ सॉफ्टवेयर इंजीनियर, एंड नाउ सिंस 2010 वी फाउंडेड कक्षा, एंड फ्रॉम सिंस 2010 आई हैव बीन टीचिंग, अब 11 साल के करीब हो गए पढ़ाते हुए। ये मेरा इंट्रोडक्शन है, बाकी टीचर्स को मैं इंट्रोड्यूस करूँगा थोड़ी देर में जब उन पे बात आएगी।
अभी मैं फिजिक्स के बारे में बता दूं, मैं मेरा मेन सब्जेक्ट मैथ्स और फिजिक्स है, लेकिन मैं अब जो है फिजिक्स ही पढ़ा रहा हूँ पिछले 2-3 साल से। मैथ्स मैंने छोड़ रखा है अब 2-3 साल से। वी हैव अदर टीम मेंबर्स हु हैव जॉइंड इन एंड टेकन दैट रेस्पॉन्सिबिलिटी। सो कॉन्सेप्ट्स ऑफ फिजिक्स जो H.C. वर्मा की किताब है ना, तुम्हारे पेरेंट्स भी इससे पढ़े होंगे और मैंने भी इससे पढ़ा है, और आज के डेट में भी इससे अच्छी कोई फिजिक्स की किताब है नहीं। अगर कॉन्सेप्ट बिल्ड करना है तो इससे अच्छी किताब कोई भी नहीं, ना तो बहुत ज्यादा डिफिकल्ट है ना बहुत ज्यादा इजी है, बिल्कुल उस लेवल पे है जिस लेवल पे ITJEE के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो कॉन्सेप्ट्स ऑफ फिजिक्स H.C. वर्मा, दिस इज अ वेरी गुड बुक। मोस्ट ऑफ द चैप्टर्स इन दिस बुक आर वेरी गुड, देर आर फ्यू चैप्टर्स विच आर नॉट वेरी गुड। उसके लिए क्या करेंगे, तो उसके लिए है हमारे पास दूसरी किताब, फंडामेंटल्स ऑफ फिजिक्स, रेसनिक, हेलिडे एंड वॉकर, है ना। ये फॉरेन ऑथर हैं बेसिकली। H.C. वर्मा साहब तो IIT कानपुर में पढ़ाते थे और अभी रिटायर कर गए हैं, और इसके पहले पटना में भी पढ़ाए हुए हैं H.C. वर्मा साहब, पटना यूनिवर्सिटी में पढ़ाते थे पटना में। तो इनसे मतलब H.C. वर्मा जी से मेरा मिलने का सौभाग्य हुआ है, एक दो बार मैं मिला हूँ इनसे, बट मतलब ही इज अ वेरी डाउन टू अर्थ पर्सन एंड वेरी नॉलेजेबल। मतलब जितना इनको प्रैक्टिकल नॉलेज है उतना आई डोंट थिंक कि किसी और को प्रैक्टिकल नॉलेज हो, और इसी वजह से वो कॉन्सेप्ट्स को बहुत अच्छे से समझा पाते हैं। वो प्रैक्टिकल नॉलेज होना बहुत जरूरी है कि इसका एप्लीकेशन कहाँ पे है। तो ये जो फंडामेंटल ऑफ फिजिक्स की बात कर रहे हैं हम, रेसनिक, हेलिडे एंड वॉकर, वो इंडियन कॉन्टेक्स्ट में नहीं लिखा हुआ। तो इसमें जो यूनिट्स वगैरह हैं वो आप देखोगे ब्रिटिश यूनिट्स ज्यादा यूज हुए हैं, जैसे वेट के लिए बहुत जगह LB यूज कर देते हैं, राइट, पाउंड यूज कर देते हैं, जो कि हम लोग यहाँ पे KG वगैरह में करते हैं। तो वहां पे जब आंसर्स मैच करना होता है ना तो थोड़ा सा प्रॉब्लम होता है, क्योंकि हम लोग कन्वर्जेंट नहीं है उस ब्रिटिश यूनिट्स में, ठीक है। बट स्टिल द कॉन्सेप्ट इन दिस बुक इज ऑल्सो वेरी गुड एज कम्पेयर, मतलब अगर हम H.C. वर्मा से कंपेयर करें तो इनका भी कॉन्सेप्ट जो है काफी अच्छा है और बहुत कुछ सीखने के लिए मिलता है। तो मैं तो बच्चों को ये सजेस्ट करता हूँ बेसिकली अपने बच्चों को कि H.C. वर्मा एक बार थ्योरी पढ़ो और रेसनिक हेलिडे का भी एक बार थ्योरी पढ़ जाओ। थ्योरी पढ़ने में ज्यादा टाइम नहीं लगता है, 1-2 घंटे लगता है एक चैप्टर का थ्योरी पढ़ने, थ्योरी बस पढ़ो ना, रेसनिक हेलिडे से प्रैक्टिस करने की जरूरत नहीं है, थ्योरी पढ़ो। थ्योरी पढ़ने से क्या है कि जो डॉट्स हैं, तुमने मान लो कॉन्सेप्ट्स ऑफ फिजिक्स पढ़ा, H.C. वर्मा पढ़ा, एंड देन यू फाउंड आउट सर्टेन कॉन्सेप्ट्स, वहां कॉन्सेप्ट्स के बीच में कभी कभी गैप रह जाता है, उस गैप को कौन फिल करेगा, दूसरी किताब ये जो रेसनिक हेलिडे एंड वॉकर की किताब है, दैट विल फिल ऑल द गैप्स विच आर देयर विच इज स्टिल इन योर माइंड। Then for practice, if you have, you know, still have time and you are someone who wants to, you know, get into those top 100 ranks or top 500 ranks, तो उनके लिए क्या है कि ये दो और किताबें हैं, DC पांडे और सेनगेज के बुक्स हैं। इसमें बेसिकली बहुत सारे अच्छे क्वेश्चंस दिए हुए होते हैं, वो प्रैक्टिस करने के लिए आप लोग यूज कर सकते हो। इसमें पढ़ना कुछ नहीं है, थ्योरी कुछ नहीं रहता है, बट क्वेश्चंस अच्छे होते हैं प्रैक्टिस करने के, है ना। तो ये थर्ड और फोर्थ इज समथिंग विच इज नॉट नेसेसरी, बट इफ यू हैव टाइम एंड यू वांट टू गेट इनटू दोस टॉप 100 रैंक्स और टॉप 500 रैंक्स, ऐसे कोई बच्चे हैं तो उनको थर्ड और फोर्थ भी करना चाहिए। उसके अलावा कक्षा का जो स्टडी मटेरियल हमारा है, विल यू नो आई विल रन थ्रू दो दैट स्टडी मटेरियल ऑल्सो कि उसमें क्या आपको मिलता है, राइट। तो जैसे स्टडी मटेरियल को जब आप खोलोगे तो उसमें बेसिकली कुछ थ्योरी भी होगा, कुछ सॉल्व एग्जाम्पल्स होंगे। सॉल्व एग्जाम्पल्स और थ्योरी को पढ़ के आप बेसिकली कॉन्सेप्ट बिल्ड करते हैं। जब कॉन्सेप्ट बिल्ड हो जाता है आपका, है ना, क्लासेस में मेरे साथ जब आप क्लासेस करोगे, हम लोग उस पर भी बात करेंगे कि कैसे क्लासेस वगैरह होंगे। तो जब कॉन्सेप्ट बिल्ड हो गया, तब जब एप्लीकेशन वाला पार्ट है तो उसमें जो क्वेश्चंस दिए हुए हैं, क्वेश्चंस 3-4 पार्ट में डिवाइडेड है। तो पहले जो क्वेश्चंस होते हैं वो NCERT लेवल का एक्सरसाइज होता है, you know, so the questions there are of the standard of NCERT. Then comes state level entrance exams. So state level मतलब ये सब exams की बात कर रहे हैं, CET Karnataka हो गया, मणिपाल का भी एक अलग से भी exam होता है other than ITJEE mains. उसके अलावा जो Vellore Institute of Technology है उसमें भी एक अलग से exam होता है, VIT EEE करके होता है, एक SRM University के लिए SRM JEE करके भी एक exam होता है। तो ये सारे यू नो अलग अलग एग्जाम्स हैं अलग अलग कॉलेजेस के, तो इनके लेवल के जो क्वेश्चंस होते हैं वो एक एक्सरसाइज में दिया हुआ होता है। फिर ITJEE मेंस के क्वेश्चंस लेवल के क्वेश्चंस एक जगह दिए होते हैं, और ITJEE एडवांस्ड के लेवल के क्वेश्चंस एक जगह दिए होते हैं।
तो एडवांस्ड का जो लेवल है ना दैट इज हायर देन आईटीजेई मेंस का लेवल, मतलब द क्वेश्चन डिफिकल्टी लेवल इंक्रीजेस। उसके बाद जो लास्ट एक्सरसाइज है वो आर्काइव सेक्शन है, जो कि पिछले साल, पिछले 10 साल 15 साल में जो भी क्वेश्चंस आए हैं उस पर्टिकुलर चैप्टर से, वो सब उस एक्सरसाइज में दिया हुआ है। तो ये इससे क्या है ना, तुम्हें बहुत प्रैक्टिस मिल जाता है। तो कक्षा के जो स्टडी मटेरियल से क्वेश्चंस तो करने ही करने है ना, जो हम लोग आपको स्टडी मटेरियल देते हैं। उसके अलावा ये डीपीपी है, बड़ा फेमस है, आईआईटी जेई का जो भी प्रिपरेशन करते हैं ना उनके मुंह से आप डीपीपी जरूर सुनोगे, और फिर बड़ा चक्कर खाते हैं बच्चे की भाई डीपीपी का मतलब क्या है। सो डीपीपी मींस डेली प्रैक्टिस प्रॉब्लम्स है ना। सो डेली प्रैक्टिस प्रॉब्लम्स एज इन कि हम लोग जो असाइनमेंट शीट्स बोलते थे ना पुराने जमाने में जो 10th तक, वो डीपीपी हो गया। तो हम लोग असाइनमेंट शीट्स आपको दिया करेंगे कुछ कुछ चैप्टर्स के, कुछ प्रैक्टिस के लिए, और तो वो सारे डीपीपीज आपको करने हैं प्रैक्टिस के। तो ये फिजिक्स का आपको इतना करना है बेसिकली। अबव ऑल एनसीईआरटी से तो हम लोग स्टार्ट करेंगे है ना। तो हम लोगों का जो पढ़ाने का स्ट्रेटेजी है, अगर 2 मिनट में उस पर भी बात करूं, तो व्हाट वी आर गोइंग टू डू इज, जैसे ही हम लोग, जब हम लोग पहला, जैसे ट्यूसडे को हम लोग पढ़ाना शुरू करेंगे, तो पहले हम लोग एनसीईआरटी के लेवल से स्टार्ट करेंगे। ट्यूसडे, वेंसडे, थर्सडे, फ्राइडे, ये 4 दिन जो हमारी क्लासेस होंगी वो एनसीईआरटी और उसके एक लेवल ऊपर तक हम लोग पढ़ाते हैं, उसमें जो कॉन्सेप्ट्स है या एप्लीकेशन है उसी, जो कि स्कूल एग्जाम्स में आपको हेल्प करता है। इसके अलावा यू नो आफ्टर दिस वी टेक योर लेवल टू कॉम्पिटिटिव एग्जाम प्रिपरेशन। वहां पे क्या रिक्वायरमेंट है, मान लो अगर कुछ नए कॉन्सेप्ट्स पढ़ने हैं उस पर्टिकुलर चैप्टर में, जैसे शुरू के चैप्टर्स में तो ऐसा कोई ज्यादा डिफरेंस नहीं है एनसीईआरटी लेवल और उसमें है ना, जैसे अगर हम फिजिक्स की बात करें, यूनिट्स एंड डायमेंशंस वाला चैप्टर है या मेजरमेंट वाला चैप्टर है या फिजिक्स अराउंड अस, वर्ल्ड अराउंड अस, ऐसे करके जो चैप्टर है, ये सब में कुछ थियोरिटिकल चैप्टर्स है, इन सबसे आईआईटी में बहुत ज्यादा क्वेश्चन आते भी नहीं है ना। तो इन सब के समय हम लोग आईआईटी के क्लासेस में क्या कर रहे होते हैं, मैथमेटिक्स पार्ट जो कि फिजिक्स में जरूरी है राइट, तो वो सब चीजें हम लोग इन वीकेंड्स पे करेंगे। मैं फिजिक्स की बात कर रहा हूँ, केमिस्ट्री और मैथ्स की सर लोग बात करेंगे, वो लोग बताएंगे आपको कि उन लोग का क्या स्ट्रेटेजी रहे। तो इनिशियली हम लोग इससे स्टार्ट करेंगे और बाद में जाके फिर हम लोग, जैसे मान लो मैंने वेक्टर्स पढ़ाया, वेक्टर्स से ऑनवर्ड्स जो आईआईटी जेई में प्रॉब्लम्स आने शुरू हो जाते हैं, तो वेक्टर्स पढ़ाया, तो अगर वीकडे में मैंने तुमको एनसीईआरटी लेवल पे पढ़ाया है, तो वीकेंड पे कुछ और कॉन्सेप्ट्स अगर जरूरत है तो वो बताऊंगा, और साथ में उसके क्वेश्चंस भी कराऊंगा जो वेक्टर्स चैप्टर से जो क्वेश्चंस जिस तरह के आते हैं आईआईटी जेई एग्जाम में, उस तरह के क्वेश्चंस को भी हम लोग करेंगे। सो दिस इज द होल यू नो प्रिपरेशन स्टाइल। अच्छा, दिस इज अनदर इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन विच अराइजेज इन एवरीवन्स माइंड, कि हाउ टू बैलेंस स्कूल एंड बोर्ड एग्जाम प्रिपरेशन विद कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स है ना। बच्चे कहते हैं सर हम कॉम्पिटिटिव का करेंगे तो स्कूल का एग्जाम का छूट जाएगा, और बोर्ड एग्जाम्स या 12th में जाते हैं तो बोर्ड एग्जाम्स का नहीं करेंगे, तो बोर्ड एग्जाम्स का करेंगे तो ये कॉम्पिटिटिव छूटेगा, और कॉम्पिटिटिव करेंगे तो बोर्ड एग्जाम का छूटेगा। मैं इस बात को नहीं मानता। क्यों? क्योंकि तुम्हारा स्ट्रैटेजी वो डिसाइड करेगा कि क्या छूट रहा है क्या नहीं छूट रहा है। आज के अभी के डेट में जो जेई का सिलेबस है और जो अपना एनसीईआरटी जो सीबीएसई का सिलेबस है या आईएससी का सिलेबस है, एग्जैक्टली मैप्ड सिलेबस, मतलब एक भी चैप्टर जेई में फालतू नहीं पूछे जाते। हमारे टाइम पे बहुत सारे चैप्टर्स होते थे, बट अभी आज के डेट में कोई भी चैप्टर एक्स्ट्रा नहीं पढ़ना है आपको। सो यू हैव टू डू ओनली दोज चैप्टर्स विच आर गोइंग टू बी स्टडीड इन स्कूल ऑल्सो। ओनली थिंग रिक्वायर्ड इज हाई ऑर्डर थिंकिंग स्किल्स राइट, उसका एप्लीकेशन, अच्छे एप्लीकेशन, अच्छे क्वेश्चंस, डिफिकल्ट क्वेश्चंस है ना, एप्लीकेशन बेस्ड थिंकिंग, वैसा आपको अप्रोच अपनाना है। तो अगर ये बताओ मुझे, अगर तुम किसी एक चैप्टर में डिफिकल्ट क्वेश्चन कर लेते हो तो क्या इजी क्वेश्चन नहीं कर पाओगे? क्या कर पाओगे ना इजी क्वेश्चन भी? तो इजी क्वेश्चन तो होगा ही, डिफिकल्ट अगर नहीं हो रहा है तो इजी भी होगा। तो इसीलिए स्कूल और बोर्ड एग्जाम्स का प्रिपरेशन कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के साथ साथ में साथ किया जा सकता है। ऐसा नहीं है कि हम लोग स्कूल एग्जाम्स एक बार में पढ़ेंगे तो उस समय कॉम्पिटिटिव नहीं पढ़ सकते, और जब कॉम्पिटिटिव पढ़ेंगे तो स्कूल नहीं पढ़ सकते है ना, दोनों को साथ में लेके चला जा सकता है, और यही हमारा अप्रोच है जब हम इंटीग्रेटेड प्रोग्राम की बात करते हैं। नाउ सो हाउ टू बैलेंस बोर्ड एग्जाम प्रिपरेशन विद कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स। सो यू शुड हैव अ सॉलिड प्लान बेसिकली, कि ऐसे बुक्स चूज करो है ना, ऐसे बुक्स चूज करो, यू नो पिक द राइट टेक्स्ट बुक्स जो कि दोनों को केटर कर ले
राइट। तो जो भी किताबें मैंने तुम्हें बताई और जिस तरह से हम लोग भी पढ़ाएंगे तो दोनों को केटर कर रहा होगा, है ना। प्रिपरेशन टाइम को जब ट्वेल्थ में जाओगे ना तो हाफ हाफ डिवाइड कर लो, मतलब बोर्ड एग्जाम का आधा दिन और आधा दिन तुम जो है आईआईटी जेईई के प्रिपरेशन पे लगाओ, हाफ हाफ डिवाइड कर दो। 3 घंटे पढ़ रहे हो तो 1.5 घंटे जो है ज्यादा डेरिवेशन पे बात करो, थ्योरेटिकल क्वेश्चंस पे बात करो, है ना, कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चंस पे बात करो, और बाकी 1.5 घंटे में तुम जो एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चंस हैं न्यूमेरिकल्स उनकी प्रैक्टिस पे ध्यान दो। तो इससे दोनों कवर हो जाएगा साथ। दिस इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग विच आई वॉन्ट टू टेल यू गाइज। इफ यू वॉन्ट टू गेट इन टू आईआईटी जेईई, you have to get rid of these personal distractions. This will eat away your time, daily time. आपने देखा ना कितना टाइट रोप हम लोग को चलना है, 6 घंटे इनफ नहीं है आईआईटी जेईई करने के लिए। एक्चुअली जिनका आईआईटी जेईई होता है 9 से 10 घंटे पढ़ते हैं, तो मैंने तो 6 घंटे का स्केड्यूल बनाया है। अगर उस 6 घंटे में भी अगर तुम एक भी मिनट वेस्ट कर रहे हो ना, मतलब तुम एक पाप कर रहे हो, जो पाप का कोई मतलब सजा तो अलग ही बोल लो, मतलब उसका कोई निवारण नहीं है। बेसिकली यू विल नॉट बी एबल टू गेट थ्रू वॉट यू हैव थॉट, मतलब यू विल नॉट बी एबल टू अचीव योर ड्रीम्स वॉट यू हैव थॉट। सो यू हैव टू गेट रीड ऑफ दीज यू नो डिस्ट्रैक्शंस। किसी को टीवी देखने का शौक है ना, आजकल OTT प्लेटफॉर्म पे नेटफ्लिक्स और बाकी सारे चीजें देखे बिना तो नींद आती नहीं है बच्चों को। तो अगर आप उसको नहीं छोड़ोगे ना तो मैं तो ये बोलता हूँ कि प्रिपरेशन ही मत करो। या तो इतनी अपनी अंदर ताकत रखो कि उन सब चीजों को छोड़ सको, या फिर प्रिपरेशन को ही जाने दो। दोनों में से एक चीज चूज करना पड़ेगा आपको। वीडियो गेम्स, कुछ बच्चे हैं जो लड़के हैं खासकर, उनको है ना बहुत सारे शौक होते हैं। ये पता नहीं कौन कौन सा गेम होता है, PUBG और आई डोंट नो, देयर आर मेनी सच गेम्स, आई डोंट इवन नो द नेम्स ऑफ द गेम्स। तो ये सब गेम्स है ना आपका बहुत टाइम स्पेंड करता है, बहुत टाइम लेता है ना। कुछ बच्चे मुझे ज्ञान देते हैं कि सर इसको खेलने से ना दिमाग बहुत शार्प होता है। कोई दिमाग शार्प नहीं होता, तुम्हारा टाइम वेस्ट होता है। दिमाग शार्प क्या करोगे जब तुम प्रैक्टिस ही नहीं करोगे, क्वेश्चन का फॉर्मूला ही नहीं पता होगा, तो शार्प दिमाग लेके करोगे क्या? व्हेन यू आर नॉट एबल टू क्रैक अ कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स, उस शार्प दिमाग का क्या करोगे? मतलब आई डोंट सी एनी यूज ऑफ दैट शार्प ब्रेन। सो यू हैव टू गेट रीड ऑफ दीज थिंग्स। डिजिटल एंटरटेनमेंट हो गया, फोन्स हो गए, सोशल नेटवर्किंग साइट हो गया अपना सारा। सबसे पहले तो अपना इंस्टाग्राम और ये जो फेसबुक है और वट एवर यू नो सोशल नेटवर्किंग साइट्स यू आर ग्लूड टू, उन सब को डिलीट कर दो अपने फोन से। बटन वाला फोन खरीदो, जो नंबर वाला जो फोन होता है, जो नंबर बटन वाला, उसको बस रखो जिससे फोन करने के यूज हो सके। ये व्हाट्सएप करने से कुछ नहीं हो, राइट। पेरेंट्स के पास फोन है, जो भी व्हाट्सएप पे हम लोग मैसेजेस भेजते हैं वहां से आप देख सकते हो, और हमारा LMS है वहाँ पे भी आपको सारी जानकारी मिल जाएगी। हम लोग मेल कर देंगे आपको सारे स्टडी मटेरियल्स, तो फोन का तो जरूरत ही नहीं। सो इफ यू वॉन्ट टू अचीव समथिंग इन लाइफ, यू हैव टू यू नो बी रेडी। वो तुमको कुछ चीज़ों को छोड़ना पड़ेगा कुछ पाने के। जब तक आप उस चीज़ को छोड़ नहीं पाओगे ना, तब तक कुछ पा नहीं पाओगे। अगर तुमने कुछ अचीव करना है तो तुमको ये सारे डिस्ट्रैक्शंस को छोड़ने पड़ेंगे। अब हम लोग जल्दी से एक बार ये 16 स्टेप्स टू क्रैक IIT, मैंने काफी बहुत बड़ी रिसर्च किया और मैंने बनाया है कि ये 16 स्टेप जरूरी है तुमको IIT क्रैक करने। पहला स्टेप, डेली टाइम टेबल, प्लान ए डेली टाइम टेबल विच वुड हैव इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ नंबर ऑफ आवर्स टू ईच सब्जेक्ट। ये मैंने करके दिखाया तुम्हें कैसे करना है, वो एक एग्जाम्पल है। तुम अपने हिसाब से उसको थोड़ा बहुत ट्वीक भी कर सकते हो, मैं शेयर भी कर लूंगा तुमसे ये सारा, और ये वीडियो भी हम YouTube पे अपलोड करके शेयर कर लेंगे, जिससे आप देख के बाद में भी देख सकते हो कि क्या जरूरी है तुम्हें, है ना। कभी भी तुम लो फील कर रहे हो, तुमको थोड़ा सा पंप अप होने की जरूरत है, वॉच दिस वीडियो, दिस विल हेल्प यू। सेकेंड इज, वाइल स्टडिंग द सब्जेक्ट मेक श्योर टू इन्वेस्ट टाइम इन द थ्योरेटिकल पार्ट एज वेल एज ऑन सॉल्विंग गुड क्वेश्चंस, कीपिंग इन माइंड द टाइम कॉन्स्टेंट। देखो, थ्योरेटिकल पार्ट, फाउंडेशन बहुत स्ट्रांग होना चाहिए। फाउंडेशन स्ट्रांग नहीं है ना तो कुछ भी नहीं सीखोगे। उसका एप्लीकेशन तो तभी आएगा ना जब तुम उसके बेस तक पहुंचोगे, है ना। तो विदाउट बेस देयर इज नो एल्टीट्यूड, बोला जाता है ना कि भाई कोई भी किला बनाने के पहले जितना ऊंचा किला होगा या जितना ऊंचा बुर्ज खलीफा बनाना है तो उतना ही स्ट्रांग फाउंडेशन होना चाहिए, राइट। सो
तो आप, और उसके बाद फिर ना क्वेश्चन का सिलेक्शन, ये नहीं कि 1,000 क्वेश्चन कर रहे हैं बैठ के, इतना टाइम नहीं है आपके पास, 20 क्वेश्चन करो, बेस्ट क्वेश्चंस करो, तो उसके लिए अच्छी किताब से प्रैक्टिस करना जरूरी है ना। सो बिल्ड अप राइट एंड अप्रोप्रिएट बेसिक्स। अगर बेसिक फंडामेंटल गड़बड़ हो गया ना जब हम लोग पढ़ा रहे होते हैं तो उस पर ध्यान दो। ये नहीं कि यू नो इंटरनेट इज फ्लडेड विथ वीडियोज, उसमें से काम का वीडियो ना 0.01% का है और उसके 99.99% वीडियोस में कुछ ना कुछ गलत ही सिखा रहे होते है ना। आजकल शौक है लोगों को वो अनअकैडमी पे जाने का और बहुत सारा चीज जानने का, बट हर टीचर सही चीज नहीं बता रहा वहां पे, वहां पे बहुत सारे गलत कॉन्सेप्ट भी बताए जा रहे हैं, और वो पता करना एज ए स्टूडेंट तुम्हारे लिए पॉसिबल नहीं है कि क्या सही है और क्या गलत है। तो इसीलिए व्हाट वी वुड सजेस्ट, पहले तो ट्रस्ट होना जरूरी है अपने गुरु से जिससे सीख रहे हो। जब तक उनसे उनके ऊपर ट्रस्ट नहीं होगा ना तब तक कुछ नहीं सीख पाओगे। मेरे से तुम तभी सीख पाओगे जब मेरे ऊपर भरोसा हो, और ये मेरे बच्चे जानते हैं जो पिछले 3-4 साल से मेरे साथ जुड़े हुए हैं, जो 10-12 बच्चे अभी हैं, 10 बच्चे जो पुराने बच्चे ज्वाइन कर रहे हैं, वो सभी बच्चे इस चीज को जानते हैं। उन्होंने मेरे ऊपर हमेशा आंख बंद के भरोसा किया है और मैंने कभी भी उनको उनके भरोसे को नहीं तोड़ा है, ठीक है। तो आप जब आते हो, नए बच्चे हो, आप ज्वाइन कर रहे हो, आपको सबसे पहले वो ट्रस्ट होना जरूरी है हर टीचर पे, मेरे पे, दिनेश जी पे या मनोज जी जो मैथ्स पढ़ाएंगे। वो जब तक ट्रस्ट नहीं होगा ना तब तक आप सीख नहीं पाओ। तो ट्रस्ट होना बहुत जरूरी है अपने गुरु पर, और तब पॉजिटिव एनर्जी फ्लो करता है। नॉलेज के साथ पॉजिटिव एनर्जी एक गुरु से शिष्य की ओर फ्लो करना बहुत जरूरी है, और वो तभी फ्लो करेगा ना जब तुम उनकी इज्जत करोगे और उनका रेस्पेक्ट करोगे। और तभी पुराने जमाने में हम लोग पहुंच चुके अपने गुरु का क्यों प्रणाम करते थे, वो इसलिए करते थे कि उनकी तरफ से आशीर्वाद हमें मिले, आशीर्वाद के रूप में हमें पॉजिटिव एनर्जी मिला करता था, और जिससे हम लोग और मेहनत करते थे और मन लगा के पढ़ाई करते थे। और इवन दो कभी कभी हमारा प्रिपरेशन अच्छा नहीं होता था तो भी हम लोग अच्छे एग्जाम्स को क्रैक कर पाए। क्यों? क्योंकि हमारे हमारे गुरु के लिए हमारे मन में हमेशा जो है एक रेस्पेक्ट की भावना थी, तो वो बहुत जरूरी है बच्चों। नाउ लेट्स कम टू फिफ्थ पॉइंट। कभी भी व्हेन यू आर अटेम्प्टिंग अ क्वेश्चन नेवर चेक द सॉल्यूशंस, है ना। आज के डेट में इंटरनेट का जितना फायदा हुआ है ना उतना नुकसान भी है। कोई भी क्वेश्चन तुम एचसी वर्मा के वहां पे डालो, तुमको सॉल्यूशन उसका मिल जाएगा 1 सेकंड के अंदर गूगल पे। बट उसका क्या फायदा होगा? तुमने अगर उस क्वेश्चन को 2 बार अटेम्प्ट नहीं किया है खुद से, तब तक उसका सॉल्यूशन देख के तुम कुछ नहीं सीख पाओगे। तुम उस समय उस क्वेश्चन को बना पाओगे, बट अगर मैं दोबारा वो क्वेश्चन 1 हफ्ते बाद पूछूंगा, यू विल नॉट बी एबल टू सॉल्व, ट्रस्ट मी। मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है, मैं बता रहा हूँ। मैंने बहुत बच्चों के साथ ये चीज किया हुआ है कि उनको एक सॉल्यूशन देख के उन्होंने सीखा एक चीज, और उस पे मैंने दोबारा जब क्वेश्चन पूछा तो देवर नॉट एबल टू आंसर मी और एबल टू सॉल्व द क्वेश्चन। वाई? बिकॉज उनका दिमाग काम करना नहीं खुला, मतलब उनका दिमाग नहीं खुला, दे आर नॉट एबल टू थिंक द सॉल्यूशन ऑफ दैट। यही वजह है कि दे आर नॉट एबल। सी IITs में हमेशा फ्रेश क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, कोई किताब का क्वेश्चन उठ के नहीं आता है, अगर आता भी है तो उसमें कुछ चेंजेस रहते हैं। तो वो फ्रेश क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए ना योर ब्रेन शुड बी एक्टिव इनफ टू बी एबल टू सॉल्व दोस काइंड ऑफ प्रॉब्लम्स। उसको करने के लिए क्या करना चाहिए तुम्हें कि हर क्वेश्चन को कम से कम 2 बार अटेम्प्ट करना चाहिए। एक बार मान लो आज मैं अटेम्प्ट कर रहा हूँ, अभी क्वेश्चन मेरे से नहीं बना, मैं अभी छोड़ दूंगा, और अगले दिन सुबह जब उठता हूँ फ्रेश माइंड से एक बार और उसको अटेम्प्ट करूँ। इफ आई डू दैट, आप रियलाइज करोगे कि दूसरे दिन आपसे वो क्वेश्चन झट से बन जाता है। और ये मैं नहीं कह रहा, ये हमारा एक्सपीरियंस है पिछले 12 साल का पढ़ाने का, और उसके पहले जो मैंने खुद पढ़ाई की है उसका। और आपके पेरेंट्स भी इस बात से सहमत होंगे कि अगर आप कोई काम कर रहे हो अभी नहीं हो रहा है, टेक अ ब्रेक, टेक डीप ब्रेथ्स, घूमो, टहलो, कॉफी पी लो, पानी पी लो, जूस पी लो, एंड देन कम बैक एंड सिट ऑन द टेबल एंड ट्राई टू डू दैट क्वेश्चन। यू विल बी एबल टू डू इट 100%, पक्का, लिखित में मैं देता हूँ। मेरे साथ तो कई बार ऐसा हुआ है कि रात में सोया सोचता हुआ एक प्रॉब्लम और सुबह उठा और पहली बार में सॉल्व किया वो बन गया, और रात में 25 बार सॉल्व करने की कोशिश किया, नहीं बना। तो ये सभी के साथ होता है, और ये बहुत ही कॉमन सिनेरियो है। तो इसीलिए ये जब तक आप 2 बार अटेम्प्ट नहीं करते हो ना तब तक हिम्मत नहीं आ रहा।
उसके बाद भी नहीं बनता है ना, देन यू सी द सॉल्यूशन। या तो हमसे पूछो या फिर सॉल्यूशन देखो, जैसे भी तुम्हें सुविधा लगता है, तुम्हें जो आसान पड़ता है। नेवर लीव द क्वेश्चन इन बिटवीन। कुछ बच्चे क्या करते हैं, क्वेश्चंस को सॉल्व करना शुरू करते हैं और फाइनल सॉल्यूशन पहुंचने के पहले बोलते हैं अच्छा मेरा भी यही है, उस सॉल्यूशन में भी वही है, तो मुझे आ गया, मतलब शुरू के दो स्टेप्स मैंने सही किए, मेरा कॉन्सेप्ट आ गया। बट अंटिल अनलेस यू रीच द फाइनल आंसर, योर कॉन्फिडेंस विल नेवर ग्रो। यू हैव टू ग्रो इन कॉन्फिडेंस। वो कॉन्फिडेंस कब आता है, जब पूरा क्वेश्चन सॉल्व करके लास्ट में आंसर 2 मीटर पर सेकेंड आया और पीछे बुक का पलट करके देखते हो कि आंसर 2 मीटर पर सेकेंड आया, तभी तुमको सेटिस्फैक्शन होगा और तभी तुम्हारा कॉन्फिडेंस ग्रो करेगा। तो ये बहुत जरूरी है कि पूरा क्वेश्चन सॉल्व करो एंड गेट द आंसर। ऑलवेज ट्राई टू डू अ क्वेश्चन इन कॉन्सेप्चुअल अप्रोच। कोई ऐसा नहीं कि भाई शॉर्टकट में कर लिया। या बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं और ज्ञान भी बांटते हैं हमें कि सर इसके 4 ऑप्शन आप डाल के देखो, 3 ऑप्शन नहीं काम करता, 1 ही ऑप्शन काम कर रहा है, मतलब यही ऑप्शन सही है। ये बड़ा अच्छा तरीका है IIT JEE मेंस क्रैक करने का, लेकिन इससे सीखने को क्या मिलेगा तुम्हें, है ना? I don't think you will be learning anything out of it. ठीक है, ये सब एग्जामिनेशन स्ट्रेटजी है, एग्जामिनेशन में करो बट नॉट इन योर डेली प्रैक्टिस। फिर आपकी आदत ही हो जाएगी भाई कि 4 ऑप्शन डाल डाल के देख रहे हो, फिर आप क्वेश्चन कोई भी क्वेश्चन सॉल्व नहीं करो, है ना? ऐसा नहीं कि ऐसे बच्चे सक्सेसफुल नहीं होते, वो भी सक्सेसफुल होते हैं, बट दैट्स नॉट द राइट वे ऑफ सक्सेस। और मैं तो आई विल नॉट सजेस्ट कि यू टेक दैट पाथ। ठीक है, योर स्टडी स्केड्यूल शुड बी सच दैट, थोड़ा सा रिलैक्सेशन का टाइम रखो। ये नहीं कि लाउड म्यूजिक सुन रहे हैं या कुछ ऐसे कर रहे हैं, म्यूजिक सुनना सबसे अच्छा रिलैक्सेशन का टेक्निक है, बट यू नो इट शुड बी ऑल मेलोडी बेसिकली, या फिर यू नो सॉफ्ट नंबर्स सुनो या फिर इंस्ट्रूमेंटल म्यूजिक सुनो, तो इससे तुम्हारा दिमाग रिलैक्स करेगा बेसिकली, है ना? यू विल बी एबल टू काम डाउन योर नर्व्स बेसिकली, तो थोड़ा बहुत रिलैक्सेशन भी जरूरी है। देन वी हैव ये जो जस्ट अ सेकंड, आई जस्ट नीड वाटर। Now comes, you know, regularity in studies. This is very important. At times, हम लोग क्या करते हैं कि एक दिन पढ़ लिया, दो दिन पढ़ लिया, एक दिन गैप ले लिया, एक दिन किसी रिलेटिव के यहाँ डिनर पे चले गए तो उस दिन पढ़ाई नहीं हुई, किसी दिन पापा मम्मी के साथ मूवी देखने चले गए, कभी मॉल चले गए। भाई दिस इज नॉट मेंट फॉर यू, 2 साल तक भूल जाओ ये सारी चीजें। अगर रेगुलरिटी नहीं होगी ना पढ़ाई में, तो कोई भी चीज अचीव करना पॉसिबल नहीं। उसके अलावा यू ऑल्सो नीड 6 आवर्स ऑफ एडिक्वेट स्लीप। ये नहीं, कुछ बच्चे आजकल 4 बजे 5 बजे सुबह तक पढ़ते रहते हैं। पढ़ते क्या है वो, मतलब अपने दोस्तों से चैट कर रहे होते हैं। 4-5 बजे तक कोई बच्चा पढ़ता नहीं है, आई ऑल्सो नो दैट एंड इवन यू वुड एग्री एज अ स्टूडेंट। 4-5 बजे तक कोई बच्चा नहीं पढ़ रहा होता, जब तक कि कल एग्जाम है और इसने कुछ नहीं पढ़ाई की और फेल करने की नौबत है। उसके अलावा बाकी बच्चे 4-5 बजे तक पढ़ाई नहीं कर रहे होते, वहां पे उस समय यही हो रहा होता है, चैट हो रहा होता है या किसी के कुछ ऐसे चल रहा होता है, कुछ कॉमन ग्रुप्स बने हुए उसमें बातचीत चल रही है, दैट्स अ वेस्ट ऑफ टाइम। और फिर सुबह तुम उठ गए 8 बजे, भाई 4 बजे सोए 8 बजे उठ गए, 4 ही घंटे तो सोए, तो तुम्हारा दिमाग कैसे काम करेगा? अंटिल अनलेस यू गेट प्रॉपर स्लीप यू विल नॉट बी एबल टू वर्क प्रॉपरली। सो यू नीड एटलीस्ट 6 आवर्स ऑफ स्लीप। 6 आवर्स बस 2 साल के लिए बोल रहा हूँ, जनरली 7 से 8 घंटे सोना चाहिए, बट ये 2 साल तुम्हारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, इसीलिए 6 घंटे में ही स्लीप में तुमको काम चलाना पड़ेगा। So do not get into the habit of studying late in the night. मैंने पहले भी बोला है, try to get up early in the morning. ब्रह्म मुहूर्त बोला जाता है, जो भी पढ़ोगे ना उसमें एफिशियंसी ऐसा रहता है, 200-300% तुम्हारा एफिशियंसी इंक्रीज कर जाएगा, बिलीव मी। तुम 1 हफ्ते 10 दिन 20 दिन 25 दिन करके देखो, तुम्हारा एफिशियंसी अगर 200% नहीं इंक्रीज कर गया सुबह, तो फिर तुम छोड़ देना पढ़ाई, और मेरे पास भी पढ़ाई करना छोड़ देना। आई एम प्रीटी कॉन्फिडेंट अबाउट। So, और उसके अलावा एक और उसका रीजन है, यू नो योर बॉडी क्लॉक इज सेट अकॉर्डिंग टू योर टाइम स्केड्यूल। तुम अगर दिन में 11 बजे उठते हो, राइट, और तुम्हारा पेपर जेई का 11 बजे उठते हो और फिर तुम 12 बजे से पढ़ना शुरू करते हो दोपहर में, और रात में 4 बजे तक पढ़ रहे हो। जेई का एग्जाम तुम लोग को सबको पता होना चाहिए, 2 फेज में होता है, 10-1 होता है और फिर 2-5 होता है। अगर आपका 10-1 वाला स्लॉट आ गया, तब फिर क्या करोगे? फिर तो उस दिन सुबह जगना पड़ेगा,
और तुम्हारा माइंड क्या है, योर माइंड हैज बीन ट्रेन्ड टू वर्क व्हेन लेट इन द नाइट, सुबह 4 बजे, तो 10 बजे तो तुम्हारा माइंड ही तुमको जवाब दे देगा, बोलेगा नहीं भैया अभी मैं नहीं लग सकता, है ना, अभी लगाना है, दूसरे का दिमाग लो, मेरा दिमाग जो है, तुम्हारा जो दिमाग है वो रात में ही काम कर सकता है, बिकॉज यू हैव बिकम ए नॉक्टर्नल पर्सन, है ना, तो जब रात में पढ़ोगे तो रात में ही दिमाग काम करेगा, दिन में तो करेगा नहीं, और एग्जाम कब होगा, दिन में होगा, तो फिर एग्जाम हो जाएगा खराब. सो यू जस्ट नीड टू अंडरस्टैंड दैट योर बॉडी क्लॉक हैज टू बी ट्रेन्ड, योर माइंड हैज टू बी ट्रेन्ड टू वर्क बेस्ट ड्यूरिंग द डे आवर्स. नेवर क्रैम व्हाटएवर यू लर्न, रटने की जरूरत नहीं है, है ना, जहाँ रटने की जरूरत है वो रटेंगे, बट हाँ ये नहीं कि ये क्वेश्चन को ऐसे ही करते हैं ये रट लेंगे, सेम क्वेश्चन तो आएगा नहीं, जब तक आप समझ के नहीं करोगे उसका कोई फायदा नहीं होगा, है ना. बी कॉन्फिडेंट वाइल यू आर प्रिपेयरिंग, कॉन्फिडेंस हमेशा स्ट्रांग रहना चाहिए, ये लगना चाहिए कि मेरा तो IIT होगा और मुझे 500 के अंदर आना है, ये अगर डे वन से सोच के चलोगे ना तो तुमको कोई दुनिया की ताकत तुम्हारे से वो ड्रीम तुम्हारा छीन नहीं सकती. You don't have to lose confidence. कभी दिन लो आएगा, कभी हाई आएगा. You know, you can see all around. अभी कितना gloomy है. Everywhere, you know, you are hearing bad news. That should not stop in your path. Take examples from people near you. अपने parents को देखो, मुझे देखो, चीजों को अपने गुरु को देखो. देखो कैसे वो अपने आप को push करते रहते हैं. ऐसे खराब समय में भी अपने आप को push कर रहे हैं. And they want to get success. Right? तो कभी अपना कॉन्फिडेंस लूज नहीं करना है, अपने आप को हमेशा कॉन्फिडेंट रखना है, ये सोचना है कि आई विल बी सक्सेसफुल. ये जब सोचोगे तो भगवान भी तुम्हारे साथ हो. एक एल्केमिस्ट करके बुक है, उसको पढ़ना, इट्स अ वेरी नाइस बुक, है ना. उसने एक ये जो शाहरुख खान का डायलॉग है वो उसमें एक्चुअली उसी से चोरी किया गया है बेसिकली. व्हेन यू एक्चुअली वॉन्ट टू अचीव समथिंग, व्हाट हैपेंस, द होल यूनिवर्स कंस्पायर टू मेक यू अचीव दैट, राइट. So that is what the truth is. कि अगर आप कोई चीज दिल से चाहते हो ना अचीव करना, तो पूरी दुनिया आपको उसके पीछे लग जाएगी, आपके पीछे लग जाएगी आपको अचीव कराने. अगर आप चाहोगे ही नहीं तो कुछ नहीं हो सकता है. इसलिए अपने आप में पहले तो फर्म रिजॉल्व रखना है कि आई हैव टू गेट इनटू IITs एंड दिस इज व्हाट माय रैंक हैज टू. ऑलवेज स्टडी एवरीथिंग विद अ डीप इंटरेस्ट, अदरवाइज इट विल बी ऑफ नो यूज. अगर इंटरेस्ट से नहीं पढ़े ना, बस काम चलाओ, अच्छा छोड़ो इसको थोड़ा सा ऐसे पढ़ लेते हैं, इंटरेस्ट नहीं आ रहा है, बट वो पढ़ाई का फायदा ही क्या हुआ. जब इंटरेस्ट नहीं पढ़ा वो तुमको याद भी नहीं रहेगा, उसको एप्लीकेशन भी तुम नहीं कर पाओगे, तो उसका तो पढ़ने का कोई यूज ही नहीं. तो जो पढ़ो मन लगा के पढ़ो, ठीक है. ऑलवेज कीप द सिलेबस इन फ्रंट ऑफ यू. जो भी आपका बोर्ड का सिलेबस है, CBSE का सिलेबस है या IIT का सिलेबस है, इन सबको अपने सामने रखना है जब पढ़ाई करो, क्योंकि कभी भी ऐसा हो सकता है कि तुम कुछ ऐसी चीज पढ़ रहे हो जो कि एक्चुअली एग्जाम में पूछा ही नहीं जाएगा. There may be a possibility. तो हमेशा सिलेबस रहेगा तो तुम अपने आप को हमेशा गाइड कर सकते हो कि क्या पढ़ना है और क्या नहीं पढ़ना. आई जस्ट रन यू थ्रू what यू नो फिजिक्स का मॉड्यूल विड बी. सो आई हैव डिवाइडेड द होल सिलेबस इनटू 8 मॉड्यूल्स. सो फर्स्ट यू नो दीज आर द नंबर ऑफ क्लासेस विच विल बी स्पेंडिंग. दीज आर ऑल IIT JEE क्लासेस. CBSE क्लासेस इसी के अराउंड चलती है, तो आप ये सोचो कि इंट्रोडक्शन है पहले, तो है ना, वो इंट्रोडक्शन एक क्लास में लेते हैं, फिर बेसिक मैथमेटिक्स यूज्ड इन जो फिजिक्स है, जैसे डिफरेंशिएशन हो गया, इंटीग्रेशन हो गया, है ना, ये सब बेसिक चीजें जो फिजिक्स की यूज होती है, मैथमेटिक्स की यूज होती है फिजिक्स में, जैसे लॉग टेबल्स देखना आना हुआ, ये सारी चीजें हम लोग इसमें पढ़ते हैं, शुरू की क्लासेस में पढ़ते हैं. फिर हम लोग यूनिट डायमेंशन एंड एरर एनालिसिस करेंगे, वेक्टर्स करेंगे, वेक्टर्स जो कि फिजिक्स में यूजफुल है. एक्चुअल फिजिक्स जो शुरू होता है ये 5th चैप्टर से शुरू होता है, मोशन इन वन डायमेंशन. फिर मोशन इन वन डायमेंशन है, मोशन इन अ प्लेन है, फिर न्यूटन्स लॉज ऑफ मोशन है, फिर फ्रिक्शन करेंगे, फिर ये सर्कुलर मोशन है, वर्क एनर्जी एंड पावर है, ये सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, ये सब मैकेनिक्स के अंदर आते हैं. फिर हमारा सेंटर ऑफ मास, मोमेंटम, कोलिजन, रोटेशनल मोशन, ये रोटेशनल मोशन तक आप ये देखो 5 मॉड्यूल मैकेनिक्स पे है. तो आप ये मानो कि ऑलमोस्ट 60% ऑफ द सिलेबस इज मैकेनिक्स. देन कम्स ग्रेविटेशन, मैकेनिकल प्रॉपर्टीज ऑफ सॉलिड्स, फ्लूइड मैकेनिक्स, ये सारे चैप्टर्स आपके हैं जो कि मॉड्यूल 6 में हम लोग पढ़ेंगे, है ना. हर मॉड्यूल के बाद एक मॉड्यूल टेस्ट होता है, और CBSE में हर चैप्टर के बाद एक चैप्टर टेस्ट होता है. ये फिर मॉड्यूल 7 में हम लोग थर्मल प्रॉपर्टीज ऑफ मैटर, लॉज ऑफ थर्मोडायनेमिक्स, काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैसेस, ये सारी चीजें करेंगे. 7th मॉड्यूल
का टेस्ट के बाद अब हम लोग 8th मॉड्यूल में सिंपल हार्मोनिक मोशन और वेव मोशन करते हैं। हमारा जो पूरा सिलेबस है वो हम लोग कोशिश करते हैं कि दिसंबर एंड या जनवरी फर्स्ट वीक तक फिनिश कर लें ये 11th क्लास का सिलेबस, जिससे कि आपके पास टाइम रहे रिवीजन का 11th के फाइनल एग्जाम्स का। और इनफैक्ट जनवरी में हम लोग कुछ रिवीजन करके और फरवरी में तुम्हारा एग्जाम हो जाएगा और मार्च से फिर हम लोग 12th क्लास की पढ़ाई शुरू कर सकते हैं। तो मेरे साइड से इतना ही था। अब आप लोग का कोई क्वेश्चन आंसर है, क्वेश्चन पूछना है अगर जो मैंने बताया है उसमें कुछ पूछना है तो यू कैन आस्क नाउ। आई विल गिव यू 5 मिनट्स फॉर दिस। एनीवन हु वांट्स टू आस्क समथिंग अबाउट व्हाटएवर आई हैव यू नो डिस्कस्ड। यस सर, सर जो हमारी नॉर्मल क्लासेस होगी उसमें हम कौन सी बुक से पढ़ेंगे? सी नॉर्मल क्लासेस में बुक्स तो जो हम लोग फॉलो मतलब बुक्स तो ऐसे करते हम लोग नहीं फॉलो करते हैं, उसका जो टॉपिक्स है उस टॉपिक्स के हिसाब से पढ़ते हैं। तो जैसे अगर फिजिक्स की मैं बात करूं तो जो आप लोग का आप लोग के स्कूल में जो चलता है दैट इज नागिन प्रकाशन का बुक, राइट? यस सर। And the chapters which are there, which are same as NCERT. तो हम लोग जो जो तुम्हारी books हैं और जो NCERT की book है या जो प्रदीप की book है, इन सब का extract लेके हम लोगों ने अपना study material बनाया है CBSE का। तो हम लोग उसी को follow करते हैं जिससे सारे boards cover होते हैं CBSE और IAS। Yes sir। ठीक है। Chemistry में भी वैसे ही होता है। मैथ्स में हम लोग एनसीईआरटी पे ज्यादा फोकस करते हैं क्योंकि एमएल अग्रवाल इज अ सुपर सेट ऑफ एनसीईआरटी, सो ऑल द क्वेश्चंस ऑफ एनसीईआरटी इज देयर इन एमएल अग्रवाल आल्सो। बट एमएल अग्रवाल में बहुत एक्स्ट्रा क्वेश्चंस भी हैं जो कि तुम जब आईटी जेई की क्लासेस करोगे तो उसमें वो सब क्वेश्चंस भी कवर हो जाते हैं। और अगर कुछ भी बच भी जाता है तो सर के पास भी बुक्स हैं, मतलब जो मनोज जी हैं उनके पास भी किताबें हैं, तो वो किताबों में से देखते रहेंगे कि इस चैप्टर में कुछ और इंक्लूड करना है जो आईएससी के बच्चों के लिए फायदेमंद होगा, तो ही विल इंक्लूड दोस पर। सर हमें स्टडी मटेरियल की हार्ड कॉपी मिलेगी या फिर मतलब सॉफ्ट कॉपी? कैन यू टेल मी योर नेम हु इज आस्किंग? कैन यू टेल मी योर नेम जो जिसने पूछा? ऋषभ। हाँ, स्टडी मटेरियल का हम लोग का हार्ड कॉपी होता है। अभी जैसे कुछ स्टडी मटेरियल्स तो प्रिंटेड है, एक हफ्ते में सारा प्रिंट हो जाए, बिकॉज ऑफ लॉकडाउन एंड ऑल थोड़ा सा डिले हो गया है, बट या यू विल गेट ऑल द हार्ड कॉपीज। तो ऑफिस से मतलब जो स्टडी मटेरियल आपको कलेक्ट करने के लिए सेंटर पे आना पड़ेगा, सेंटर से आप कलेक्ट करके जा सकते हैं। जो बच्चे यहाँ पे नहीं है, दे आर आउट ऑफ टाउन और समवेयर एल्स, कैन लेट अस नो द यू नो पोस्टल एड्रेस, वी कैन इवन कुरियर इट, but then courier charges would be you know chargeable to you guys. We can send it through courier also, or you can collect it from our centers also. These are all hard copy material which we will give. So initially jo ek hafte hum log karenge to initially mein hum log kuch bahut sara cheez soft format mein bhi soft copy bhi share karte hain, jaise hum log jo presentations use karenge padhane ke liye class mein usko hum log pdf mein convert karke class ke baad aap log se share bhi karte hain। उसके अलावा हम लोग जो असाइनमेंट्स दे रहे हैं उसका भी सॉफ्ट कॉपी हम लोग शेयर करते रहते हैं, बट हाँ उन सब का हार्ड कॉपी भी अवेलेबल है जो कि आपके पास मतलब विद इन अ वीक यू विल गेट ऑल दोस हार्ड। सर यस, जो क्लास में जैसे हम पढ़ते हैं उसके बाद हमें उसके बाद जो रिवाइज करना है उस स्टडी मटेरियल से करें पहले एनसीईआरटी से कोई एक बुक को पहले करें फिर वो चैप्टर दूसरा बुक से भी करें क्योंकि कोई एक बुक पहले तो, मैं सबसे पहले वो तरीका तो मैं तुम्हें बताऊंगा। पहले तो तुम्हें ये करना चाहिए कि जो तुम आज क्लास करने वाले हो ना वो एनसीईआरटी से तुम पहले ही पढ़ के आना चाहिए। आइडियली अगर कोई बच्चा आईआईटी क्रैक करता है, अगर मैं आईआईटी क्रैक किया हुआ हूँ तो मुझे याद है कि मैं कैसे पढ़ता था कि अगर मैं किसी क्लास में जा रहा हूँ, लेट्स से मुझे पता है कि यहाँ मोशन इन वन डायमेंशन पढ़ाई होने वाला है, तो बेसिक जो किताबें होती हैं उसको मैं पूरा पढ़ के जाता था, रीड करके जाता था, जिससे जब टीचर मुझे बताते थे तो मुझे जो चीजें नहीं समझ में आई है वो समझ में आ जाती थी और मेरे पास क्वेश्चंस होते थे पूछने के लिए उन टीचर से कि सर मैं ये पढ़ रहा था इस बुक से, मुझे ये नहीं समझ में आया, ये क्या चीज लिखा हुआ है या इस कॉन्सेप्ट को थोड़ा आप दोबारा बता देंगे, तब तुम्हें हेल्प करेगा।
अगर तुम सोचोगे कि मैंने तुम्हें ज्ञान दे दिया इधर से, वन वे कम्युनिकेशन दे दिया और तुमने ले लिया और तुम्हारे दिमाग में स्टोर हो गया, वैसा नहीं होता। तो अगर तुम दूसरा वाला मॉडल फॉलो करते हो कि मैंने पढ़ाया, तो बाद में जाके तुम दोबारा एनसीईआरटी पढ़ो, मैंने जो नोट शेयर किया है वो पढ़ो, ये सारा चीज होना चाहिए बेसिकली। जो स्टडी मटेरियल दिया है उससे पढ़ो, इस सब चीजों को पढ़ने के बाद फिर देन यू विल बी एबल टू अंडरस्टैंड एंड परफॉर्म बेटर। पहले जैसे एनसीईआरटी पढ़ रहे तो केवल एनसीईआरटी पढ़े, एचसी वर्मा से पढ़ने का फिर जरूरत नहीं है या पहले एनसीईआरटी करेंगे फिर एचसी वर्मा करेंगे और उसके बाद? ये हम लोग क्लास में बात करेंगे प्रणव, है ना? दिस इज नॉट द राइट टाइम टू आस्क दीस थिंग्स, लेट अस स्टार्ट द क्लासेस एंड आई विल टेल यू हाउ टू डू दैट। ओके Anyone else who wants to ask something? Sir, excuse me sir. Sir, numeric value question में अगर answer decimal form में आ रहा हो तो फिर हमें कैसे लिखना होगा? Decimal form में या फिर round off करना होगा? देखो वो दोनों options रहते हैं। अगर exam में बोला है कि up to 2 decimal places में ही लिखो तो तुम लिखोगे 2 decimal places में, है ना? कभी कभी होता है कि integer value बस लिखो तब round off करके लिखना पड़ता है। Okay sir, thank you. वो question में आपको बताया हुआ होगा। Anyone else? I think I'll hand it over to Dinesh ji. So I'll just introduce you with the team ek bari, fatafat. 2 minute lagega. Dinesh ji is our chemistry head of the department, and so he basically will be taking your chemistry classes, and he is the most senior most teacher among all of us. So he has 20 plus years of experience in teaching chemistry and varied experience in all of these good institutes he has been associated with, be it Fidji, be it Akas, be it VMC. So everywhere he has been associated for some years, and you know, we are blessed to have him here in our team, and he'll be able to do the justice to the subject, and he has been associated with us since 3-4 years now, and students काफी इनसे बहुत सारा चीज इन्होंने gain किया है बच्चों ने, और बहुत ही आगे अच्छा किए हैं वो बच्चे। और second I'll introduce you to Manoj ji. So Manoj ji is our HOD mathematics basically. He has been associated with Fidji since last 10 years. 10 साल से Fidji में पढ़ा रहे थे और अभी हम लोग के साथ जुड़े हैं, और इनके भी एक्सपीरियंस काफ़ी वेरीड रही हैं और बहुत जगह इन्होंने काम किया है इसके पहले भी, और काफ़ी इनसे भी सीखने के लिए आप लोग को मिलेगा। सब्जेक्ट नॉलेज इनका भी बहुत स्ट्रांग है, और कई सारे IITians इनसे पढ़ के मतलब निकले हैं बच्चे जो IIT में जिनका एडमिशन्स हुआ है। उसके अलावा वॉट आई विल डू इज आई यू नो इंट्रोड्यूस यू टू द सपोर्ट टीम ऑल्सो लेटर ऑन। I don't think ki support team has joined. Ankit ji hain bas. To Ankit ji will be taking care of all your queries for, maan lo aapka class chhoot gaya hai to aapko backup chahiye kisi teacher se, ya fir aapko recordings chahiye, ya study material nahi mila hai. To in sab cheezon ke liye Ankit ji se aap directly touch base kar sakte hain. In fact, mere se bhi aap kabhi bhi bata sakte hain. Mera bhi contact number main aap log se group mein share kar lunga. Mera personal aur jo phone जो ऑफिशियल नंबर है दोनों शेयर कर लूंगा, मेरा ईमेल आईडी शेयर कर लूंगा, तो आप लोग डायरेक्टली यू कैन गेट इन टच विद एनी ऑफ अस, बी इट मी जो हमारे दिनेश जी हैं, या फिर जो मनोज जी हैं, या अंकित जी हैं, ये सारे सीनियर लोग हैं हम लोग। उसके अलावा मोनिका एक और सपोर्ट स्टाफ है, और जो कि आपको बाकी डे टू डे एक्टिविटीज में कोई भी चीज़ की जरूरत होगी तो आप उनसे टच बेस कर सकते हैं, और मैं उनका भी कॉन्टैक्ट नंबर आई विल शेयर इट विथ यू गाइस। सो आई थिंक नाउ आई विल हैंड इट ओवर टू दिनेश जी। दिनेश जी विल टेक इट ओवर। दिनेश जी आई विल जस्ट शेयर द शेयरिंग राइट्स विथ यू। आई विल स्टॉप शेयर। दिनेश जी मैंने शेयरिंग राइट्स दे दिया है सर, यू कैन टेक इट ओवर सर।
सर म्यूट पे। Yeah, once more. Good afternoon, students. And first, I want to thank Sir Sunit Sir for giving so much details, and every aspect he touched so nicely. And that's the real guru does, right? So once more, thanks, Sunit Sir. I'll be definitely helping you out in achieving this goal. And that's for what I am here. I'll not take much time, okay? Because much detail Sunit sir has given to all of you. So let's see how the chemistry part one should do. See, my very, very, you know, the summarized kind of thing you can just have for cracking IIT advance or IIT JEE good rank. Okay, very important point I want to share with you. The first very important point is focus exclusively on three subjects from the beginning of preparation. That's a very, very important point. Focus exclusively on three subjects. The subjects are physics, chemistry, and mathematics. Second very important point is don't get lured by easy questions. Okay, don't think that you are doing easy questions and that's going to work, right? Always try to do some good questions, right? So that's the very, very important point you have to keep in this 2 years journey. Don't miss key points of a question. Watch out for mistakes in calculations. Where you have done mistakes in your first attempt, whether you are able to rectify that mistake while you are attempting for the second time. Don't panic towards the end of the exam. That's a very, very important thing that you have to see in every monthly exams which we'll be taking. Okay, because these scores will be a very, very, you know, booster kind of thing for you. So the exams which we'll be conducting on almost monthly basis, there also this part has to be taken care of. Next point is chemistry at class 11, 12th level is divided into three parts. One is physical and general chemistry. The second one is inorganic chemistry and organic chemistry. The IIT JEE syllabus comprises of CBSE class 11, 12th combined syllabus with deeper level of understanding of concepts and their applications. तो सबसे बड़ी बात आपके साथ मुझे ये शेयर करना है कि हम लोगों का जो ये प्रोग्राम है, ये इंटीग्रेटेड प्रोग्राम है, जिसमें कि आप CBSE और IIT JEE दो गोल लेके साथ साथ चलते हो। CBSE को लेके बहुत सारे बच्चे पैनिक्ड हो जाते हैं बाद में। पैनिक बिल्कुल नहीं होना है। हम लोगों का जो पढ़ाई है, हम लोग अपना मॉड्यूल लेके आपके पास आ रहे हैं, उसमें हम सबसे पहले CBSE को ही आप कवर करेंगे। CBSE, ISC बोर्ड, इस पे हमारा सबसे पहला फोकस होगा। और मैं आपको बताना चाहता हूँ कि देर इज़ नो डिफरेंस in 11th and 12th level, whether it is ISC board or whether it is a CBSE board, both have same syllabus. And even if you go for JEE mains, you will find that the syllabus is the same. The only difference is when you go for IIT JEE mains, then conceptual study has to be somewhat deeper level. You must understand the concept in a very satisfying way, and then you have to apply those concepts and check yourself whether the concepts have been properly understood by you or not. We have got complete JEE main syllabus mapped and have divided them into chapters
टॉपिक्स एंड सब टॉपिक्स. सो इंटायर सिलेबस इज ऑलरेडी डिवाइडेड इनटू चैप्टर्स टॉपिक्स एंड सब टॉपिक्स एंड दे आर वेरी वेरी मच प्रायोरिटाइज्ड. वी हैव माइन्यूटली प्लान्ड सिलेबस कवरेज and learning outcomes to be achieved in weekly and monthly basis. इस वीक में जो अगला वीक है इसमें हमें क्या पढ़ना है, ठीक है, जो हमारे पूरे मंथ का हमारी प्लानिंग है वो क्या है, वो बड़ा ही मेटिकुलसली प्लान किया हुआ है. एक चीज़ की हम लोगों को थोड़ी सी एडजस्टमेंट करनी होती है. कई बार ऐसा होता है कि बिकॉज वी हैव स्टूडेंट्स फ्रॉम डिफरेंट डिफरेंट स्कूल्स, तो कई बार हमें स्टूडेंट्स की प्रायोरिटी को देखना होता है. उसके लिए हम अलग से भी हेल्प करते हैं और थोड़ा बहुत जो हमारा प्लान्ड सिलेबस है उसमें ज़रूरत पड़ता है तो थोड़ी बहुत हम मॉडिफिकेशन भी करते हैं. हम आपके साथ शेयर करेंगे हमने कैसे अपने सब्जेक्ट को प्लान किया हुआ है. जैसा कि सर बता रहे थे कि हम लोगों का प्लान रहता है कि आपका जो भी सिलेबस है क्लास 11 का या 12th का वेल बिफोर आपके जो बोर्ड के एग्जाम्स होते हैं वो पहले ख़त्म हो जाएं, तो उसी हिसाब से हम लोगों की पूरी प्लानिंग होती है और वो हम आपको शेयर करेंगे, बताएंगे, वो आपके हाथ में भी रहना होगा. नेक्स्ट हम लोग आपसे बात करना चाहते हैं जो हमारा यूनिक लर्निंग अप्रोच है इसको मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ. हमारा फर्स्ट टारगेट क्या होता है, मैं केमिस्ट्री स्पेसिफिक बोलूँगा. जो हमारा फर्स्ट टारगेट होता है अंडरस्टैंडिंग ऑफ बेसिक कॉन्सेप्ट इन ईच चैप्टर एज पर एनसीईआरटी सो दैट सीबीएसई एज वेल एज आईएससी सिलेबस इज कवर्ड विथ लॉट ऑफ प्रैक्टिस एंड डिस्कशन ऑन सीबीएसई एंड आईएससी टाइप क्वेश्चंस. आई एम सॉरी आई हैव फॉरगॉट टू राइट आईएससी बट इट इज सेम. द सेकेंड टारगेट इज एलैबोरेशन ऑफ कॉन्सेप्ट्स ऑफ टॉपिक्स which need a specific focus from the perspective of IIT JEE and advanced. ये जो second target है ये हम cover करते हैं जो हमारा weekend classes होता है Saturday और Sunday, तो उसमें वो topic जो NCERT में बहुत elaborated नहीं है और हमारे experience से ये पता चलता है कि वो topic थोड़ा ज़्यादा detail में पढ़ने की ज़रूरत है, तो ऐसे टॉपिक्स को हम सैटरडे और संडे की क्लास में पहले हम उसके कॉन्सेप्ट को पूरी तरह से एलैबोरेटली पढ़ा देते हैं और फिर हम उस पर एप्लीकेशन, उस पर जितने भी क्वेश्चंस आए हुए हैं पिछले दिनों, जो जो हमारे कॉन्सेप्ट को एनहांस कर सकते हैं, ऐसे तमाम एक्सरसाइजेज को हम उठाते हैं और आपके साथ शेयर करते हैं क्लास टू क्लास. थर्ड टारगेट हमारा होता है Exhaustive practice involving application of each concept. यहीं पे हम आपको assignment DPP provide करते हैं और उस DPP को जब आप self practice करके आप हमसे evaluation कराते हो तो आपकी practice भी पूरी हो जाती है. तो आपको जो भी हम DPP देते हैं जो भी topic या sub topics related DPP होते हैं उस DPP को आपको पूरे honesty के साथ आपको solve करना है और वो मुझे शेयर करना है और जहाँ कहीं पे भी डाउट आता है तो वो आपको स्पेसिफिकली मुझे बताना है कि सर इस वाले पर्टिकुलर पार्ट पे मेरा कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं हुआ. दैट इज़ द थर्ड टारगेट जहाँ हमें फोकस करना होता है. फोर्थ टारगेट हमारा है हम आपके सेल्फ स्टडी को बहुत वैल्यू देते हैं. आपके पास जो कक्षा वाली मॉड्यूल प्रोवाइड की जा रही है वो सेल्फ स्टडी से आपको करना है. सेल्फ स्टडी से आप मॉड्यूल को करेंगे, हर मॉड्यूल मॉड्यूल के हर चैप्टर में अलग से बहुत सारे प्रैक्टिस के क्वेश्चंस दिए गए हैं और आपको उन क्वेश्चंस को भी करना है. वहाँ से जो डाउट आता है वो डाउट आपको स्पेसिफिकली शेयर करना है अपने टीचर्स से ताकि आपका डाउट जल्दी से जल्दी क्लियर हो जाए. जो फिफ्थ टारगेट है मंथली असेसमेंट सीबीएसई जेई मेंस सीबीएसई आईएससी बोर्ड के जो क्वेश्चन पैटर्न होते हैं हम सीबीएसई का जो पैटर्न है उसके हिसाब से आपको सब्जेक्टिव क्वेश्चंस देते हैं. जो आईएससी का पैटर्न है हम आईएससी के पैटर्न के हिसाब से आपको क्वेश्चन देते हैं और इनका जो भी आपका आंसर शीट होता है
वो हमारे पास आता है, हम उसको प्रॉपर एसेस करते हैं। जहाँ कहीं भी आपके क्वेश्चंस में कम आंसर्स में कमियाँ होती है, हम आपको वहाँ बताते हैं, इंडिविजुअली बताते हैं। और ये बात आप ध्यान रखिए कि ये मंथली असेसमेंट आपके एग्जाम को फियर, एग्जाम का जो फियर है उस फियर साइकोसिस को कम करने के लिए है और एफिशिएंसी को बढ़ाने के लिए। उसके बाद आपको बताना चाहते हैं कि जेई मेंस का एग्जामिनेशन ऑलमोस्ट एवरी मंथ होता है और जेई एडवांस पैटर्न पे ये क्वार्टरली रहेगी। इसमें कोई मॉडिफिकेशन होता है तो डेफिनेटली विल शेयर विथ यू। सो दिस इज यू नो फाइव टारगेट जहां पे हमें फोकस होके चलना है और ऑटोमेटिकली आप देखोगे कि आपका जो रिजल्ट आउटकम है वो काफ़ी बढ़ जाता है और एग्जाम में परफॉर्मेंस बहुत बेहतर हो जाता है, आपका कॉन्फिडेंस लेवल बहुत बढ़ जाता है। कुछ बच्चे ये भी चाहते होते हैं कि उनको कुछ और भी बुक्स के नाम बताए जाएं, कुछ और बताए जाएं कि और क्या पढ़ना चाहिए इसके अलावा। देखिए ये जो फाइव प्रॉन्ग्ड टारगेट हमने बनाई है, इसके बाद कुछ बचता नहीं है, कुछ और पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ती है, लेकिन फिर भी यदि आप चाहते हैं तो आप इन बुक्स को साथ साथ लेके चल सकते हैं। फिजिकल केमिस्ट्री में मैं रेकमेंड कर रहा हूँ आरसी मुखर्जी की बुक है मॉडर्न अप्रोच टू केमिकल कैलकुलेशन, ये आप ले सकते हैं इन द बिगिनिंग इटसेल्फ। और दूसरी एक बुक है फिजिकल केमिस्ट्री की बाय पीडब्ल्यू एटकिंस, यदि आप पढ़ना चाहते हैं, यदि आप बाकी कुछ आगे ज़िंदगी में केमिस्ट्री के लिए कुछ करना चाहते हैं, आई विल डेफिनेटली सजेस्ट यू अ वेरी वेरी हाईली हाईली यू नो वेल रिटन बुक बाय एटकिंस, ये आप ले सकते हैं। ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में बहुत सारे टाइटल्स हैं, फ्लडेड हैं टाइटल्स, लेकिन मैं आपको रेकमेंड करता हूँ कि आप मॉरिसन और बॉयड की बुक देखें, ये आपके टेबल पे है तो बहुत अच्छी बात है। कभी कभी कोई ऐसा टॉपिक आ जाता है जहाँ पे लगता है कि मेरा कॉन्सेप्ट थोड़ा और अच्छे से क्लियर हो जाए, तो यू कैन ऑलवेज रेफर मॉरिसन एंड बॉयड की ऑर्गेनिक केमिस्ट्री। इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री की जो सबसे अच्छी बुक है वो जे डी ली की है, आप चाहें तो इस बुक को रखें। पूरे जो भी हमारे इंडिया में जितने भी टीचर्स हैं दे ऑल फॉलो दीज बुक्स, और आप भी चाहें तो इस बुक्स को आप रख सकते हैं। लेकिन याद रखिए कि ये जो हमारा फाइव प्रॉन्ग्ड स्ट्रेटजी है ये बहुत रिसर्च के बाद है, इतने कम टाइम में आपको बोर्ड का भी एग्ज़ाम देना है और आपको जेई मेंस और एडवांस दोनों निकालना है, तो इसमें बड़ा प्लान्ड वे पे बड़ा स्ट्रेटजिकली चलना पड़ता है। तो जो हम टारगेट जिस हिसाब से जो हमारा टारगेट होता है कि हम बच्चे को पहले क्या हिट कराएं उसके दिमाग पे, सेकंड क्या हो, थर्ड क्या हो, ये टारगेट में ही हमको चलना है, क्योंकि यदि हम इससे इस टारगेट के हिसाब से चलते हैं एक स्टम टू हो जाते हैं तो हमारी जेई की प्रिपरेशन बहुत हाई लेवल की हो जाती है और दिमाग से मतलब कहते हैं कि कम से कम टाइम में स्मार्ट स्टडी जिसको हम कहते हैं उसके हिसाब से चलना है। आपके पास टाइम हमेशा शॉर्ट पड़ेगा, तो यदि आप इस हिसाब से चलेंगे तो शायद ये जो बहुत मोटी मोटी बुक्स है इसको पढ़ने से आप बच जाएंगे और शायद इसकी ज़रूरत ही ना हो। नेक्स्ट टॉपिक हमारा है, ये कुछ बहुत ही अच्छे प्रैक्टिस बुक्स हैं जो मैं हर स्टूडेंट को रेकमेंड करता हूँ, ठीक है। ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के लिए एमएस चौहान की प्रैक्टिस बुक्स हैं, इसमें एमसीक्यू क्वेश्चंस हैं और बहुत ही अच्छे अच्छे क्वेश्चंस हैं। इनिशियली यदि आप इस क्वेश्चन इन बुक्स को ट्राई करेंगे तो कोई फ़ायदा नहीं होगा, इसीलिए जब आप लेवल फाइव पे पहुंच जाते हैं बच्चे, लेवल फोर को आप क्रॉस करते हैं, जब आप लेवल फोर पे चले जाएं तो इन बुक्स को आप ज़रूर देखें, इससे भी आपको बहुत फ़ायदा मिलेगा। बहुत सारे ऐसे क्वेश्चंस होते हैं इन सारे बुक्स में जो हम लोग पहले ही कवर कर चुके होते हैं, फिर भी यदि आप इसको रखें अपने पास तो एक एडेड एडवांटेज है, आप रख सकते हैं बिकॉज दे कीप ऑन मॉडिफाइंग, कीप ऑन एडिंग न्यू क्वेश्चंस। तो इसके लिए आप लेटेस्ट वर्जन जो लेटेस्ट जो पब्लिकेशंस हैं इन बुक्स का आप रख सकते हैं ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम, जब आपको सब्जेक्ट की सब्जेक्ट का जो बेसिक कॉन्सेप्चुअल पार्ट है जब आप इसको अंडरस्टैंड करने लगते हैं
तब आप इन सब बुक्स में जाएं। अभी एकदम से खरीद के कोई फायदा नहीं होगा और आप बेकार में अपना टाइम भी वेस्ट करेंगे। फर्स्ट टारगेट एनसीईआरटी है। एनसीईआरटी के बाद जो भी कॉन्सेप्ट एनसीईआरटी में वेल अंडरस्टूड नहीं है उसको हमें सैटरडे संडे के क्लास में करनी है और उस कॉन्सेप्ट्स का बहुत ही एग्जॉस्टिव एप्लीकेशन करना है। और जब हम उस तरह से करते चले जाते हैं और मंथली असेसमेंट जो आपका होता है उससे आपका पता चलता है कि आपको कितनी अंडरस्टैंडिंग हो रही है, आपको कुछ और करने की कोई ज़रूरत नहीं रहती। सो विद दैट थैंक यू वेरी मच। जी सुनीत सर। यस सर। सो थैंक्स अ लॉट दिनेश सर, बहुत ही ज्यादा अच्छे से बताया सर आपने। मैं भी बिल्कुल एकदम खो गया था इसको समझने में। मुझे लग रहा था कि मुझे कोई बताता इतने अच्छे से तो केमिस्ट्री मेरी भी अच्छी हो जाती है। तो ना वील कॉल अपॉन मनोज जी, सो ही'ल टेक अस थ्रू व्हाट इज नीडेड फॉर मैथमेटिक्स। ना मैथमेटिक्स में हमें क्या क्या चीज़ की जरूरत पड़ेगी और सर कैसे कैसे प्लान कर रहे हैं हमारे यहाँ ये सब चीज़ करने के लिए। तो सर हम लोग को ही'ल टेक अस थ्रू। सर अगर आप स्क्रीन जी कर दे। मनोज जी नाउ आपके पास स्क्रीन शेयर राइट्स है, आप स्क्रीन शेयर कर सकते हैं। आप म्यूटेड हैं सर। हाँ यस यस। Good evening everyone. On behalf of Kachcha Education Institute, I welcome you all of you and very warm welcome and good evening to again all of you. Actually Sumit sir ne aur Dinesh sir ne pura ka pura detail mein sab kuch bata diya ki yahan pe aapko kis dhang se le jaya jayega, IT ke liye kya requirement hai, usme kaise padhna chahiye, kitna hours dedicate karna chahiye, kis dhang se hame apna routine banana chahiye, किस ढंग से हमारा मेथड होना चाहिए स्टडी का, ये सब कुछ आपको डिटेल में बताया जा चुका है। तो अब मैं उस सब पे उतना फोकस नहीं करूँगा, कुछ हम बस एक लाइट अप्रोच के थ्रू जाएंगे कि मैथमेटिक्स जो हम पढ़ेंगे यहाँ पे सीबीएसई के लिए और आईटी के लिए, उसके लिए हमें कैसे अपने आप को प्रिपेयर करना है, प्रत्येक दिन हम लोग क्या करेंगे उसमें और किस तरह से अपने गोल को अचीव करना है। तो हमारा फोकस इसी पर रहेगा, ओके, और बहुत ही लाइट वे में हम लोग अब चलेंगे, ठीक है। तो जैसे कि स्टार्ट करने से पहले हम एक चीज बता दें आपको कि फिजिक्स केमिस्ट्री ये सारे कुछ जो है सो क्या है कि मैथमेटिक्स से रिलेटेड है, बट मैथमेटिक्स जो है आपका इट इज ए वेरी प्योर साइंस, इसको किसी से कुछ लेना देना नहीं होता है, ठीक है। ये सेल्फ कॉन्सेप्ट पे सेल्फ डिफाइंड कॉन्सेप्ट होता है इसका और उसी को हम लोग बेस लेकर के चलते हैं, ठीक है। जैसे कि देखिए इसके स्टार्ट करने से पहले हम आपको एक जो वेल कोट है एपीजे अब्दुल कलाम आजाद का, जो हमारे फॉरम प्रेसिडेंट थे, उन्होंने क्या कहा था कि डोंट फियर फॉर फेसिंग फेल्यूर इन द फर्स्ट अटेम्प्ट बिकॉज इवन द सक्सेसफुल मैथ स्टार्ट विद जीरो ओनली। मैथमेटिक्स जब स्टार्ट भी करते हैं सक्सेसफुल मैथ, यानी अच्छे अच्छे मैथमेटिशियंस जो भी है कोई भी है, सभी ने जीरो से स्टार्ट किया। तो अगर आप एक बार फेल भी कर जाते हो तो दैट्स नथिंग टू बॉदर बिकॉज we have to study mathematics and that starts from zero itself, okay। to इन्होंने एक inspirational quote दिया था, ठीक है, कि हमें निराश नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो उसी को हम लोग बेस माने और इतने बड़े आदमी जब ने कहा कि जैसो लाइफ में अपॉर्चुनिटी बहुत बार मिलती है, एक अपॉर्चुनिटी मिस हो जाती है, एक फेल हो जाते हैं, उससे हमें घबरानी चाहिए, ठीक है। तो देखिए कि हमारा जो कोर्सेज रहेंगे मैथमेटिक्स में, ठीक है, जैसे कि ये हमारा एनसीईआरटी का जो है हमारा 11th सिलेबस है, एनसीईआरटी का 11 सिलेबस में जैसे कि चैप्टर 1 में जैसा आपका सेट है, चैप्टर 2 में आपका रिलेशन फंक्शन है, चैप्टर 3 में ये जो है हमारा ये चैप्टर 3 में ट्रिगोनोमेट्रिक फंक्शन आएगा, प्रिंसिपल ऑफ मैथमेटिकल इंडक्शन ये फोर्थ में है, ये सारे
तकरीबन 16 चैप्टर्स होंगे जो हमें क्लास 11 पे पढ़ना है, ठीक है। इसमें सभी का अपना अपना इंपॉर्टेंस है, जैसे कि ये चैप्टर वन जो है सो आपका सेट का है, चैप्टर वन में सेट है, ठीक है। चैप्टर टू में रिलेशन फंक्शन है, तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और इसमें जो है सीबीएसई में, सीबीएसई के लिहाज से ये बहुत ही ज्यादा मार्किंग 20-25 मार्क्स इसमें रहेंगे, ठीक है। फिर ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन आएगा, ये ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन एक ऐसा है कंसेप्ट जो ये क्या है कि सभी को जोड़ता है, मेरे कहने का मतलब एक टूल है, इंपॉर्टेंट टूल है, इस पे भी हम लोग फोकस करेंगे और इसको बार बार रिपीट करेंगे, ठीक है। ये सारे के सारे चैप्टर्स में कहीं ना कहीं इंटरप्ट करेगा, ठीक है। इसका इंटरेक्शन सबसे ज्यादा होता है, ठीक है। ये मैथमेटिकल इंडक्शन है, इसमें अगर एनसीईआरटी पे फोकस करते हैं हम लोग, एनसीईआरटी एंड उसके क्वेश्चन पे सॉल्यूशन पे जो दिया हुआ है, दैट इज मोर देन सफिशियंट, ठीक है। इसमें हमें ये आईटी के लिए उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। कॉम्प्लेक्स नंबर एंड क्वाड्रेटिक क्वेश्चन, ये एनसीईआरटी लेवल पे जाने के साथ साथ इसको बिल्कुल डेप्थ में जाएंगे हम लोग, ठीक है, क्योंकि ये आईटी के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और आपका जो है सो ये पार्ट जो है क्वाड्रेटिक इक्वेशन, परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन, बायनोमियल थ्योरम, सीक्वेंस सीरीज, ये सब अलजेब्रा जो है, ठीक है, ये एनसीईआरटी लेवल पे भी इसका इंपॉर्टेंस अच्छा है। अगर मैं इसको कह दूं कि ये अलजेब्रा का पार्ट आएगा, ठीक है, ये भी अलजेब्रा में आएगा, ये भी अलजेब्रा में आएगा, ये भी अलजेब्रा में आएगा, ठीक है, ये अलजेब्रा में आएगा, ठीक है। तो ये चीज जो है आपका ये 20-25 नंबर का रहेगा, ये भी आपका 20-25 नंबर के बीच में इसमें आपका सीबीएसई में रहेगा, ठीक है। और वेटेज जैसे कि आईटी जेई में जैसे होता है, ठीक है, 11th का 50% वेटेज होगा, 12th का 50% ही वेटेज होगा। ऐसा नहीं कि 11th का वेटेज कम होगा या 11th का वेटेज ज्यादा होगा, ठीक है। उस ढंग से डिवाइड किया था ऑलमोस्ट कि एवरी ईयर कि जितना आपने 11th में पढ़ा है अगर उसको ठीक से पढ़ा, ठीक है, फिर रिविजन दे, सुनीतर ने कहा था कि रिविजन करते रहना, नहीं तो 12th में जाके आप भूल जाओगे, ठीक है। तो इसका वेटेज आईटी में 50% होता है, ठीक है, जितना पढ़ेंगे उतना आप पाएंगे, ठीक है। बट इसका जो चैप्टर्स है जैसे कि लीनियर इक्वालिटी, ये इसका जो ग्राफ है, ये आपका सीबीएसई के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इससे जो है सो आपका 6 नंबर क्वेश्चन से 10, 6, 7, 8 नंबर क्वेश्चन हर साल रहेगा, ठीक है। ये आपको अच्छा स्कोर करेगा सीबीएसई के, ठीक है। ये परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन कॉन्सेप्ट के हिसाब से बहुत अच्छा है, मैथमेटिक्स का बेस आपको बहुत अच्छा बनाएगा, बट ये एग्जाम में उतना पे नहीं करता, ठीक है। आप बहुत ज्यादा मेहनत करोगे तो जेई मेंस लेवल का स्कोर अच्छा कर लोगे, एडवांस में हो सकता है इसमें कुछ चूक हो जाए, ठीक है। तो हमें इस ढंग से भी पढ़ना पड़ेगा कि ऐसा नहीं कि सिर्फ नॉलेज के लिए पढ़ना है, हमें उससे आउटपुट कितना मिलेगा, एग्जाम में जाकर के उसको हम कितना उससे ले सकते हैं, दैट विल इज अ वेरी इंपॉर्टेंट थिंग। क्योंकि एट लास्ट हमको अगर मान ली खूब पढ़ा, नॉलेज तो हो गया, बट अगर आईटी में नहीं जा पाए तो हमें एक फ्रस्ट्रेशन महसूस होगा, ठीक है। उस नॉलेज का हम आगे यूज करेंगे बट उस पॉइंट पे जहां हमारा गोल था वो अचीव नहीं कर पा रहे, तो इसलिए किस चैप्टर को अगर लेते हैं इस पे इसे मेहनत करेंगे तो ये बहुत अच्छा स्कोर करेगा आईटी में भी, सीबीएसई में भी, हमारा बेस भी कॉन्सेप्ट भी मजबूत करेगा, तो इसको ज्यादा फोकस करेंगे क्योंकि ये हमारा मार्क्स अचीविंग है, ठीक है। जैसे बायनोमियल थ्योरम है, सीक्वेंस सीरीज है, ये कॉन्सेप्ट में भी इजी है और नंबर भी लाएगा, सीबीएसई के लिए भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। बायनोमियल थ्योरम को भी कॉन्सेप्ट अच्छा है, ठीक है। उसके बाद फिर हम लोग कोऑर्डिनेट पे आएंगे, कोऑर्डिनेट पे जैसे कि स्ट्रेट लाइन एंड कॉनिक सेक्शन, ठीक है। तो ये स्ट्रेट लाइन इजी है, कॉनिक सेक्शन थोड़ा सा एक स्टेप आगे चला जाता है, ठीक है। तो बस इसको स्टडी करेंगे और इसका जो है सो सीबीएसई में जो होता है हमारा, इसका जो वेटेज है ये आपका 10 नंबर से 15 नंबर के बीच में आएगा, इसका जो सीबीएसई में 10 से 15 नंबर आएगा। बट अगर आप ओवरऑल आईटी जेई के लिए अगर करोगे स्टडी तो आईटी जेई के लिए जो है तो इसका वेटेज बहुत अच्छा हो जाता है, ठीक है। कि ये कैलकुलस के बाद सबसे इंपॉर्टेंट चैप्टर हो जाता है, अगर कोऑर्डिनेट की बात करेंगे तो आफ्टर कैलकुलस आईटी के लिए सबसे इंपॉर्टेंट कोऑर्डिनेट ही हो जाता है और अलजेब्रा उसके पैरेलल में चलता है, ठीक है। तो सभी का इस हिसाब से वेटेज तो है, लेकिन अगर सीबीएसई में आपका कॉन्सेप्ट अच्छा हो गया तो इसका आपको आगे भी फायदा मिलेगा, ठीक है। जैसे इसमें भी 20-25 है, 10-15 कोई बहुत छोटा तो नहीं है इसका भी इंपॉर्टेंस, 80 नंबर में अगर 10-15 नंबर आपका आ रहा है तो अच्छी बात है, ठीक है। ये 3D, ये जो है ये 3D, ये सीबीएसई में बहुत ईजी है और आईटी के लिए बहुत ईजी है। इसमें आपका जो जेई मेंस का चैप्टर, जेई मेंस का एग्जाम है, इसमें आप बहुत अच्छा स्कोर कर सकते हो। लिमिट्स डेरिवेटिव ये कैलकुलस का है, 11th के लिए थोड़ा सा पढ़ना पड़ेगा 11th में, इसी को डिटेल में हम लोग 12th में ही पढ़ते हैं। ये रीजनिंग का 4 नंबर का क्वेश्चन जो है आपका आईटी जेई मेंस में ये श्योर होता है और ईजी रहता है, ठीक है। फिर ये स्टैटिस्टिक्स एंड प्रोबेबिलिटी, प्रोबेबिलिटी एक अच्छा कॉन्सेप्ट है और ईजी भी है थोड़ा सा, लेकिन आईटी में इससे अच्छे क्वेश्चन पूछे जाते हैं।
जेई मेंस और एडवांस में इससे क्वेश्चन रहेंगे ही रहेंगे, ठीक है। इसलिए इस लिहाज से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और जहां तक सीबीएसई में है तो सीबीएसई में इसका लेवल कम होता है, बट आराम से बन भी जाता है, लेकिन एडवांस लेवल पर जाने के लिए थोड़ा मेहनत करना पड़ेगा। स्टैट मेंस में भी बहुत अच्छा स्कोर करा सकता है आपको, सीबीएसई में अच्छा स्कोर करा सकता है, और इसके लिए ज्यादा डेप्थ में जाने की जरूरत नहीं है। ये चैप्टर डेप्थ में जाने की जरूरत नहीं है, ये चैप्टर डेप्थ में जाने की जरूरत नहीं है, ठीक है, ये चैप्टर डेप्थ में ज्यादा जाने की जरूरत नहीं है, बट मार्क्स बहुत अच्छे आएंगे आपको, चाहे सीबीएसई हो या आईटीजेई मेंस हो। और क्वेश्चन भी रहते ही है, कोई भी साल ऐसा नहीं होता है जिसमें कि ये चैप्टर से सवाल नहीं होंगे, रहेंगे ही रहेंगे, इससे तो रहेंगे ही रहेंगे, लेकिन थोड़ा सा इसका वेरिएशन रहता है, कभी इजी कभी हार्ड, एडवांस में थोड़ा सा लेवल अच्छा ही रहता है, ठीक है। इस ढंग से जो हमारे 16 चैप्टर्स हैं 11th में, उसका आईटीजेई के हिसाब से भी इंपॉर्टेंस है और सीबीएसई के लेवल से भी इंपॉर्टेंस है, बट कॉन्सेप्ट तो सभी का चाहिए। तो सीबीएसई लेवल से जब हम लोग पढ़ेंगे स्टार्टिंग में, एनसीईआरटी का सारा कॉन्सेप्ट लेते हुए आगे जाएंगे, ठीक है, उसमें से कॉन्सेप्ट कुछ भी नहीं छोड़ेंगे। एनसीईआरटी का जो कोई भी क्वेश्चन है उसको भी नहीं छोड़ना है हमें, मिसलेनियस एनसीईआरटी का एग्जाम्पलर अगर कोई बच्चा बनाता है उसको भी कराना है। उसके बाद जब सैटरडे संडे आता है तो उसमें बच्चे को आईटी के लिए हम लोग स्पेशली फोकस करते हैं। फोकस क्या करेंगे उसमें कि इसी चैप्टर्स को जो हमने पढ़ाया सीबीएसई के लिए, कॉन्सेप्ट तो दे दिया, थ्योरी तो दे दिया, बट उसको ठीक से समझने के लिए, वेरियस एंगल से समझने के लिए, ठीक है, हमने क्या करना है, उस पर तरह तरह के क्वेश्चंस बनाने हैं, जो कि हमें आईटीजेई मेंस और आईटीजेई एडवांस ये हमें बार बार पूछता है, जो कि हमारा पर्पस है, यहाँ आने का पर्पस क्या है आपका, कि आईटीजेई करना, सीबीएसई में अच्छा स्कोर करना, उसी के लिए हम लोग को इसको प्रिपेयर करना है, ठीक है। तो यही चीज इसका है, ठीक है। तो जैसे जैसे हम लोग आगे पढ़ेंगे तो उसके हिसाब से और भी ज्यादा होगा कि कैसे कैसे क्या करना है, ठीक है। आइए नेक्स्ट पे चलते हैं। जैसे देखिए आपको जो सारा एनोनेशन पीछे वाले का आ गया है, डोंट वरी, चलिए उसको एनोनेशन क्लियर कर देते हैं। जैसे देखिए एनसीईआरटी की बुक्स है जो कि आपको खरीदनी पड़ेगी 11th के लिए, उसी ढंग का आपको थोड़ा सा मैंने फिगर लगा दिया ताकि जब बच्चे खरीदेंगे तो वैसे तो बच्चे समझ ही जाते हैं कैसे मतलब एनसीईआरटी लेना है, ठीक है। ये आरडी शर्मा की बुक है, ये सिंगेज की बुक है, ठीक है। ये बुक्स लेते क्यों है, जैसे कि हमारे पास जैसे एनसीईआरटी बुक्स में पढ़ा रहा हूँ, बट बच्चे स्कूल में ही पढ़ते हैं, स्कूल में पढ़ते तो क्या है कि उनको किसी स्कूल में बताया जाता होगा कि भाई आरडी शर्मा फॉलो करो, किसी में बताया जाएगा कि आर एस अग्रवाल फॉलो कीजिए, किसी में बताया जाता होगा सिंगेज करो, किसी में अरिहंत की जो है सो कहा जाता है कि अमित अग्रवाल की बुक जैसे पढ़िए। तो ये आपकी कॉन्वीनियंसी है, एनसीईआरटी के जो बेसिक कॉन्सेप्ट है वो कॉन्सेप्ट को आप कितने अच्छे ढंग से और बेहतर ढंग से समझ सकते हैं। मेरे कहने का मतलब है कि अगर कोई स्कूल में कोई बच्चा आरडी शर्मा पढ़ रहा है तो ऐसा नहीं कि वो आरडी शर्मा साथ सिंगेज ही बनाए, उसके लिए सफिशियंट है कि आरडी शर्मा और एनसीईआरटी साथ साथ लेके चले, तो फर्स्ट लेवल पर उसका कॉन्सेप्ट भी क्लियर होगा, आरडी शर्मा में वैरायटी है, वैरायटी ऑफ क्वेश्चन है, उसका वो लेवल आ जाएगा। अगर किसी के स्कूल में सिंगेज चल रहा है तो एनसीईआरटी के साथ सिंगेज लेके चले, ये नहीं कि 10 बुक को लेकर चलना है, 10 बुक को साथ लेकर चलने से कोई शुरुआत में कोई बेनिफिट नहीं है, बच्चे कंफ्यूज ज्यादा हो जाएंगे, उनकी एनर्जी ज्यादा वेस्ट हो जाएगी, उनका फोकस कम हो जाता है। आप बिल्कुल अपने गोल को क्लियर रखिए और आरडी शर्मा जैसे कि है ये है, इसको लेकर जो बुक हम फॉलो कराएंगे, जो असाइनमेंट्स मैं दूंगा, इसके साथ जो स्कूल में आपकी बुक चल रही, इससे ज्यादा आपको ध्यान ही नहीं देना है। जितना ज्यादा आपका वेरिएशन होगा एनर्जी उतनी ज्यादा आपकी वेस्ट जाएगी, आपका फोकस उतना कम होगा। हमें जो चाहिए वो आपका कॉन्सेप्ट और वो क्वेश्चन मैं दे दूंगा उतना कि आपकी क्वेश्चन में डेप्थ और कॉन्सेप्ट का डेप्थ जो है वैरायटी ऑफ प्रॉब्लम्स वो आपको आ जाएगा, जिसके साथ आप इसको गोल को अचीव कर सकते हो, ठीक है। तो ज्यादा नंबर ऑफ बुक्स मत जाइए, ठीक है, जो आपके स्कूल में चल रहा है उसको फॉलो करो, जो मैच कराऊंगा उसको फॉलो कीजिए, दैट सफिशियंट, और फेथ रखना है,
कि हमें इतने पे मिलेगा, क्योंकि मैं सारा वैरायटी क्वेश्चन दूंगा, ठीक है। ये नहीं कि बच्चे में थोड़ा सा कंफ्यूजन होता, दोस्त को देख लिया कि भाई वो इतनी बुक से बना रहा है, वो वहां से बुक खरीद रहा है या यहाँ से कर रहा है, उसका उसके अंदर इनसिक्योरिटी आने लगती है कि मैं तो ये कर ही नहीं रहा हूँ, मैं तो ये कर ही नहीं रहा हूँ, ठीक है। हैव फेथ इन योर सेल्फ एंड इन योर टीचर कि जो आपको ले आया जा रहा है बिल्कुल आप उस पर भरोसा रखो कि हमने जैसे आप बहुत सारे बच्चों को आईटी में भेजा, आई नो कि किस लेवल के बच्चे को कितना दूर जा सकता है, कितने बेहतर ढंग से जा सकता है, ठीक है। उसके बाद आपको कोई दिक्कत हो डिस्कस करो, ठीक है। इसके लिए घबराने की कोई जरूरत नहीं, ठीक है। जैसे कि ये कक्षा का जो मॉड्यूल है आपका, ये भी वेल प्रिपेयर्ड किया गया है आपके सारी जरूरतों को ध्यान में रखते हुए, ठीक है। इसको भी आपको दिया जाएगा, हार्ड कॉपी जो आप बोल रहे थे इसी ढंग से है, ठीक है। क्लास 12 के लिए है, जेई का पैकेज है, सीबीएसई का पैकेज है, सब कुछ है। इसके साथ साथ प्रत्येक चैप्टर जब खत्म हुआ तो इस ढंग की डीपीपी दी जाएगी, जो डेली प्रैक्टिस प्रॉब्लम है ये इस ढंग से दिया जाएगा। आप ये भरोसा रखो कि आपका जो कॉन्सेप्ट है एनसीईआरटी के साथ, जो बुक्स आप फॉलो करो एक और एक्स्ट्रा या नहीं कर रहे हो, जो कॉन्सेप्ट एनसीईआरटी के साथ साथ और एक्स्ट्रा कॉन्सेप्ट मैं भी दूंगा ना, जो सर पढ़ा रहे हैं, ठीक है। वो कहाँ से देंगे, उन्होंने ही 5 बुक पढ़े हैं, जो बुक आप मार्केट में देख रहे हो उसका कॉन्सेप्ट का ब्रीफ आपको नोट्स में मिल जाएगा, ठीक है। तो उसके अलावा जो क्वेश्चन का सिलेक्शन है, 20 क्वेश्चन, 25 क्वेश्चन, 50 क्वेश्चन पर चैप्टर में, 60 क्वेश्चन, दैट्स मोर देन सफिशियंट फॉर द फर्स्ट टाइम, फर्स्ट अटेम्प्ट के लिए, फर्स्ट टाइम के लिए आपको बेसिक को कंसोलिडेट करने के लिए जो आपने कॉन्सेप्ट लिया है, ठीक है। उसके बाद जो फिर जो लास्ट में जो रिव्यू करेंगे 6 मंथ, उसमें वो आपका बेस इतना स्ट्रांग हो चुका होगा कि आप सब कुछ को एकदम स्पीडली गेन करोगे और उस पर आप जैसे काम करोगे अच्छे ढंग से, रिप्लाई आपकी तरफ से अच्छे से आएगा और आप नए नई चीजों को भी बहुत जल्दी अडेप्ट करोगे, ठीक है। तो ये सब प्रोसेस के थ्रू आपका जाएगा। देखिए ये जेई मेंस 2021 कट ऑफ सब जाता है, कितने पर जाता है, देखिए कॉमन लिंक में जो सर ने पूरी डिटेल में बताया था 90, जस्ट जस्ट मिनट की आपका 300 का मार्क एग्जाम हो रहा है, यू हैव जस्ट टू स्कोर 90 टू गेट सक्सेस कि जेई मेंस में हमने क्वालिफाई कर लिया, ठीक है। बट क्वालिफाई करने से कुछ होता तो है नहीं कि आपने, जैसे कि मान लो सपोज कोई बच्चा सीबीएसई में 75% नंबर ले ही आया, उससे क्या होने वाला, जहाँ सारे बच्चे 95, 98, 97 ला रहे हैं, वहाँ 75 का क्या मतलब, तो कुछ रहता नहीं। बट घबराने की जरूरत नहीं, मैं क्या कह रहा हूँ कि 300 में अगर 30% नंबर ले आता बच्चा तो वो क्वालिफाई माना जाता, यानी आपका जो कैटेगरी है कि 12 लाख 13 लाख बच्चे में से 2 लाख बच्चे को क्वालिफाई करना है, तो जस्ट सोचिए कि यू हैव टू जस्ट स्कोर 30% मार्क्स, आपके 2 लाख में आ गए, ठीक है। अगर 40% ले आओगे तो कहाँ चले जाओ, तो आपका ये प्रेशर रिलीज करता है कि 40% पर चले गए, 40% ले आया, 40% लाना कोई भी बहुत बड़ी बात नहीं है, ठीक है। आराम से हंसते खेलते 45% आराम से सारा बच्चा लाता है, और ये एनआईटी का जो अच्छे अच्छे इंस्टीट्यूट है उसमें भी एडमिशन मिलता है बच्चों को 45% पे, और उसका जो है सो जो मेंस का जो स्कोर है वो भी अच्छा आ जाता है, समझ रहे हो। तो रिलीज प्रेशर तो भी रिलीज होता है, और टेंशन नहीं होने से बच्चे की एफिशिएंसी ज्यादा बढ़ती है और अच्छे ढंग से पढ़ता भी है, ठीक है। तो उतना घबराने की बात भी नहीं है, ठीक है। तो यही है, कहने का मतलब ये है कि सारे बुक्स का ये था कि जैसे ये कोटेशन फिर से आ गया कि मार्क्स डू नॉट डिसाइड सक्सेस और फेल्योर इन लाइफ, मैंने बार बार कहा कि आप या आपके पेरेंट्स जो देख रहे हो, तो क्या आपके पेरेंट्स ने सिर्फ 11th क्लास एग्जाम पास किया है अपने लाइफ में, आपको अभी जो वो पढ़ा रहे हैं, गुड एटमोसफेयर दे रहे, टीचिंग कर रहे हैं इतने अच्छे, कि क्या उन्होंने सिर्फ 11th क्लास पास किया है। ये 11th क्लास तो सिर्फ एक पार्ट है, ठीक है। अगर इसमें अच्छे मार्क्स आ गए दैट्स वेरी गुड, और नहीं आया तो क्या यही एक अपॉर्चुनिटी थी, इसके अलावा भी बहुत सारे अपॉर्चुनिटी आएंगे। तो निराश होने की जरूरत नहीं है, कभी भी स्ट्रेसफुल मत रहिए, एकदम अपने ब्रेन को जो है सो एकदम रिलैक्स रखिए। जितना रिलैक्स ब्रेन सीखता है उतना कोई ब्रेन नहीं सीखता है, देख रहे हैं, एकदम पूरा एकदम रिलैक्स मूड में रखिए, तभी दिमाग की बत्ती आपकी जलेगी, नहीं तो दिमाग की बत्ती ऑफ तो आपका भी सोचने का कैपेसिटी कम हो जाए, ठीक है। तो ये चीजें है कि अपॉर्चुनिटी लाइफ में बहुत बार आएगी, लेकिन आपको इससे डिसअपॉइंट नहीं होना है। सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है कि आपको लगे रहना है, आप लगे रहोगे तो आपका कल आज से बेहतर होगा, आपके पेरेंट्स भी आप यही चाहते हैं, आपके पेरेंट्स भी वही देते हैं आपको, मैं भी वही दूंगा, कोई भी एजुकेशनल इंस्टीट्यूट यही आपको देगा कि आपका कल आज से बेहतर बना दे, ठीक है। और ये तभी होगा जब आप भागोगे नहीं, आप निराश नहीं होगे, लगे रहोगे, यू हैव नॉट टू लेफ्ट, समझ रहे हो, कि अपनी पढ़ाई जारी रखो, सिर्फ
गोल यही रखना है कि हमें कल आज से बेहतर बनाना है, और सभी लोग आपको इसी में सपोर्ट कर रहे हैं, ठीक है। तो देखिए अब लास्ट में मैं यही कहूंगा, सारा कुछ तो डिटेल में आपको बताया जा चुका है, कितना पढ़े नहीं पढ़े, कितना डिटेल में जाए, एवरीथिंग की बस यही चीज है। लास्ट कोटेशन एक कि विकल्प कोशिश करेंगे राह भटकाने की, सौगंध एक ही रखना मंजिल को पाने की, अरे जमीन क्या रोकेगी आसमां क्या रोकेगा, जब तूने ठान ली है जय पार लगाने की, समझ लिया। तो कोई भी डिस्ट्रैक्शन हो उसको अवॉइड करो, सिर्फ अपने गोल पे फोकस करो। थैंक यू। थैंक यू लॉट मनोज जी फॉर मेरी खुद आज फरमाने लगी कि मैं चाह रहा हूँ कि दोबारा फिर से जेई लिख लूं ऐसा। तो बहुत ही जोशीला आपने ये पूरा प्रेजेंटेशन, आप लोगों ने सब कुछ बता दिया था तो मैं सोचा थोड़ा लाइट में भी रखे। Now anyone, if you have any you know questions, you can still ask today. Anyone wants to ask something further? No questions at all. So now what we are going to do is you know basic जो हम लोगों के schedules हैं वो हम लोगों ने share कर लिया है आप लोगों से। तो Tuesday we'll start the classes. Tuesday you have classes for each of the subjects, physics, chemistry and maths. So we'll start the introduction part there and we'll start the classes. So this week we are going to do all these basics of the chapters, and then on weekend we'll continue with the IIT JEE application of those chapters. तो शुरू में तो उतना ज़्यादा application नहीं आएगा क्योंकि एक ही week में बहुत ज़्यादा चीज़ें ऐसे हम week में नहीं पढ़ लेंगे कि उनका application आ जाए। जैसे physics में हम लोग basic mathematics थोड़ा बहुत करेंगे जो कि physics के लिए ज़रूरत है, उसी तरह I am sure maths के लिए सर के पास अलग plan होगा, chemistry के लिए सर के पास अलग plan होगा। कभी कभी हम लोग ब्रिज कोर्स भी करा देते हैं कि भाई 10th से 11th आने पर क्या और चीज़ें इनको आनी चाहिए, वैसे हम लोग भी देख लेते हैं। तो सर लोग का अपना अपना प्लान होगा, मेरा अपना एक प्लान है। वी विल स्टार्ट विद द क्लासेस। सो व्हाट यू गाइस नीड टू डू इज इनिशियली यू जस्ट नीड टू हैव अ पेन एंड पेपर, पेन पेन एंड नोटबुक विथ यू। ट्राई टू नोट डाउन एवरीथिंग व्हाट वी आर डूइंग इन द क्लास। व्हाई? बिकॉज ये नोट्स ही आपकी सबसे बड़ी कुंजी है, मतलब जिसको हम बोलते हैं कि आपका ट्रेजर है बेसिकली। तो आप जितना ज़्यादा सहेज के इन नोट्स को रखोगे, क्योंकि दो साल के बाद जब आप बस नोट्स पढ़ोगे ना तो आपका सारा रिवीजन हो जाएगा। तो नोट्स बहुत ज़रूरी है क्लास में नोट डाउन करना। डोंट मिस आउट ऑन नोटिंग डाउन द यू नो क्लास नोट्स बेसिकली। ओके, एंड रेस्ट वील कीप ऑन गिविंग यू यू नो कि क्या क्या कैसे कैसे पढ़ना है, वो हम लोग क्लास में भी बताएंगे जब हम लोग क्लास ले रहे होंगे हर क्लास में। तो मेरे ख्याल से शुरू में थोड़ा टाइम लगेगा अडेप्ट करने के लिए। 10th से 11th बहुत अलग है, बहुत डिफरेंस है, तो उस अडेप्टिबिलिटी में थोड़ा सा टाइम लगता है। बट डोंट पैनिक, अपने आप को समय दो, समय के साथ सब चीज़ें अच्छे से हो जाती हैं, जैसा सर ने भी बताया है ना। पेशेंस रखो, और पेशेंस रखोगे तो यू विल बी एबल टू अचीव एवरीथिंग, है ना। गोल से भटकना नहीं है, गोल पे ध्यान रखे रहना है और उसी पे राह पे चलते रहना, और हर दिन जैसा सर ने बताया ना कि कल आज से बेहतर बनाना है, दैट्स अ वेरी गुड थिंग टू अंडरस्टैंड ना। आज जिस स्टेज पे उससे बेटर कल पहुंचना है, यही हमारा बस फोकस रहना चाहिए। तो आई अगेन आस्क यू, अगर आपके पास कोई और कोई क्वेश्चन है जो आप पूछना चाहते हैं तो प्लीज पूछ लें, है ना। सर ने एक ISC वाला पार्ट मिस कर दिया था मैथ्स का, तो मैथ्स का जो ML अग्रवाल है, अगर आपके पास ML अग्रवाल है ISC में तो आपको RD शर्मा की जरूरत नहीं है, ML अग्रवाल में भी सारा चीज कवर्ड है। तो आप NCERT और ML अग्रवाल लेके साथ में चल सकते हो, क्योंकि क्लास में बेसिकली NCERT से हम लोग स्टार्ट करते हैं, इसीलिए NCERT आप लोग के पास होना चाहिए, और एंड हम लोग ML अग्रवाल के स्टेज पे करेंगे, मतलब उस लेवल पे करेंगे इस तरीके से। किसी को और कुछ पूछना है? Anyone?